ओके, सो गुड आफ्टरनून टू वन एंड ऑल प्रेजेंट. आई आस्था कोटनाला वेलकम टू ऑल द एमिनेंट गेस्ट्स, डिग्नेटरीज, डीन्स ऑफ गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी, फैकल्टी मेंबर्स, द एक्सपर्ट्स एंड ऑल द पार्टिसिपेंट्स प्रेजेंट टुडे हियर. इट इज माय प्लेजर टू वेलकम यू ऑल. लुकिंग बैक एट द टाइम व्हेन न्यूज ऑफ कोविड-19 स्टार्टेड टू स्प्रेड ऑल अक्रॉस द ग्लोब जस्ट लाइक द डिजीज इटसेल्फ. And we were restricted from doing various activities which were the part of our daily routine. It was really difficult to comprehend and adjust to the situation for many of us. We have not yet overcome the situation. And in order to face this period, we all are gathered through this online platform for this segment of entire week conference on mental and emotional well-being in this pandemic period. I request Dean of University School of Education, Professor Dhananjay Joshi, to kindly deliver a small welcome note. Over to you, sir. Thank you, dear Astha, for today's proceedings as the host. Today is very important day as our two eminent speakers are from our university, Dr. Amit and Dr. Anjali are sharing their views. So need not to give their introduction because they are part of our family and they are working in this field from very long time. They have a great expertise and this workshop will be very fruitful. Today the pioneer has covered our story. I've shared in the group. The pioneer has given the emphasis on mental health and emotional well-being due to this pandemic, especially created by the COVID-19. And as well as we have to be very, very give importance to the situation that the students are today, we are facing that they are problems, so many problems they are created by this pandemic. And many of them are requesting to give us login IDs to join this workshop. But because of the paucity of the software and because of the limitations of WebEx, so we could not give the permission of more than allowed, but very sure that in future we'll organize one more. So with these words, I again welcome to our host and our friends. Thank you. Over to Astha. Thank you very much, sir. Proceeding further, I would like to welcome today's first expert, Dr. Amit Ahuja, who would be taking the first session on the theme stress management. It is my privilege to introduce sir to all the members present today. Sir is an assistant professor at University School of Education in Guru Gobind Singh Indraprastha University, Delhi. Sir has published many research papers, journals, and books in respective fields of education. He has delivered lectures as a resource person in many workshops and was also invited as an expert and judge in many programs and events. We welcome you, sir, and we are glad to have you with us. Now, I request, sir, to take over the session. Over to you, sir. Sir, we are not able to hear you, sir. So you are not audible. Amit, आपकी आवाज नहीं सुनाई दे रही है. आ रही है आवाज? Yes. Ah, now you are. Yes, yes. हम clear है? Okay, ठीक है जी. Yes. For me to be here with you people to deliberate on the sub theme stress management, and since many our fellow students are from Hindi medium, so I'll be bilingual in my approach, also keeping them into my consideration. As far as the state stress means, it's a mental state which obstructs us for performing our daily routine job. It's a state. You remember, nowadays we are definitely in a state of stress also because of this corona episode.
There are two things to be noted in that. Before stress, we have anxiety. Anxiety leads to, in a prolonged state, anxiety leads to stress. And if stress continues, it leads to depression. So this track should be kept into mind while discussing all this. We start from anxiety, we go up to stress, and we end in depression. And depression may be fatal also, leading to end of life also in many extreme cases. So Bani, next please. So working on this, stress basically starts from birth and ends up to death. कहा भी जाता है कि मनुष्य अगर आता है तो रोता हुआ आता है और जाता है तो रुला कर ही जाता है. So it's a state that continues till our life. We can never get rid of this. That is, stress is sometimes desirable also. And the modern world is since materialistic and it is full of achievements, so definitely it's full of stress also. And the word stress was coined basically by Salaleh in 1956. That is visible on your slide. Next, please. And meaning means what it has impact on our body. You see, if mind is full of stress, then ultimately gives the same state to body. And if body is stressful, then it gives to the mind. Yani man par agar bojh hai, toh sharir ko de deta hai. Sharir par agar bojh hai, toh man ko de deta hai. Ye aapas mein chalte rehte hain. So two things when a doctor asks you, if you say him that I am in stress, that doctor will definitely ask you two things. आपकी नींद ठीक आ रही है और आपको भूख ठीक लग रही है. अगर इन दोनों में से भी एक में डेविएशन है, दैट मींस यू आर अंडर स्ट्रेस. इंडिकेटर मान लीजिएगा. अगर ये दोनों ठीक हैं तो भले ही एंजाइटी तो हो सकती है बट स्ट्रेस नहीं होगा कि जिसकी वजह से आगे डिप्रेशन में वो जा चली जाए बात. तो ये कुछ इसके फिजिकल सिम्टम्स हैं. बॉडी वेट गेन हो सकता है इसके अंदर. यू मे लूज कंट्रोल ऑफ अवर एपेटाइट ऑल्सो. यू मे बी अनकंट्रोल्ड इन द सेंस दैट मीन्स यू आर इन स्टेट ऑफ स्ट्रेस ऑल्सो. And Salalin has defined the pressure experienced by a person in response to life demands. So that's a response. If life demands are stimuli, then stress is a response, but that shakes you. And stressors basically include a range of life events, but you respond physical factors, etc. that are seen. Next, please. And signs or the symptoms include probable symptom insomnia, anidra. बीमारी हो जाएगी जिसके अंदर नींद खुल जाना, बिना वजह विचारों में सोचते रहना, ये हो जाएगा. एंड लॉस ऑफ मेंटल कंसंट्रेशन, यू वोंट बी एबल टू फोकस. एब्सेंटिज्म मेंटली, यू वोंट बी प्रेजेंट. फिजिकली यू मे बी आल्सो डेविएट फ्रॉम द सिचुएशन टू अवॉइड दैट. डिप्रेशन, एज आई सेड, दैट्स एक्सट्रीम फॉर्म ऑफ दैट स्ट्रेस. एंड एक्सट्रीम एंगर, फ्रस्ट्रेशन, इमोशनल डिस्टर्बेंस वुड बी देयर. फैमिली कंफ्लिक्ट, यू वोंट बी एबल टू स्टे इन हार्मनी विद अदर्स. एंड माइग्रेन, हेडेक, दीज आर फिजियोलॉजिकल सिम्टम्स ऑल्सो दैट आर एविडेंट इन केस ऑफ स्ट्रेस. नेक्स्ट प्लीज. And causes include job security. You see, man is a social animal, that everybody knows. So जब हमें ये पता हो कि कल हमें जॉब करने इसी बिल्डिंग में आना है तो कम से कम एक जॉब सिक्योरिटी होगी, स्ट्रेस नहीं होगी. लेकिन जब जॉब इनसिक्योरिटी है कि आप कितना ही बेहतरीन पुट करें और एक गलती होते ही समझे कि आप बाहर हैं, that also keeps you always in a state of stress. And high performance demand that you are all बानी वापस जाओ, अभी इतनी जल्दी नहीं है, please. That means you are always on a radar to perform well. Even a deviation of 1 degree can lead to expulsion from the game. Bad boss, आपके और superior आपके साथ कैसे हैं, आपके colleague कैसे हैं, क्योंकि आप दिन का एक चौथाई समय अपने office में बिताते हैं, अपने colleagues में बिताते हैं. इसमें एक बात और भी आती है, आपके पड़ोसी कैसे हैं, क्योंकि अगर आप एक चौथाई दिन आप office में बिता कर आते हैं तो 3/4 दिन आप अपने घर के आसपास भी बिताते हैं. तो पड़ोसी भी ज़रूर हमारे अच्छे होने चाहिए जिससे आपका माहौल खुशनुमा बना रहे. वर्क प्लेस कल्चर क्या है, दैट इज ऑलवेज डिमांडिंग, ऑलवेज चैलेंजिंग, नेवर कीप्स यू ऑन रेस्ट, यू आर ऑलवेज ऑन ए कन्वेयर बेल्ट, सो दैट कीप्स यू इन स्ट्रेस स्टेट ऑल्सो. वट आर योर पर्सनल प्रॉब्लम, दैट इन फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स ऑल्सो, फाइनेंशियली हाउ साउंड यू आर, सो दैट इज ऑल्सो बिग सोर्स ऑफ स्ट्रेस. टेक्नोलॉजी ऑल्सो कीप्स अंडर यू प्रेशर, दैट इज डिजिटल डिपेंडेंस सिंड्रोम, एज आई डिस्कस्ड इन क्लास विद माई स्टूडेंट्स ऑल्सो, दैट ऑल्सो कीप्स यू अंडर प्रेशर. या ट्राई कीजिएगा, तो काफी देर तक व्हाट्सएप फेसबुक पे ऐसे ट्विस्ट करते रहें तो थोड़ी देर में आपकी चिड़चिड़ाहट बढ़ जाएगी, एंजाइटी बढ़ जाएगी. और मैंने तो कहा भी है, ये इंडिकेटर है कि अगर आप 15 मिनट के अंदर मोबाइल देखते हैं किसी न किसी तरह में रूप में उठाकर, दैट मीन्स यू आर इन द ग्रिप ऑफ डीडीएस, दैट इज डिजिटल डिपेंडेंट सिंड्रोम. एंड सिंड्रोम ऑलवेज लीड टू स्ट्रेस. नेक्स्ट प्लीज. एंड देन आफ्टर दैट, टाइप्स ऑफ यूस्ट्रेस, डिस्ट्रेस. यूस्ट्रेस होता है पॉजिटिव स्ट्रेस, डिस्ट्रेस मीन्स नेगेटिव स्ट्रेस. पॉजिटिव स्ट्रेस तो हमें चाहिए ही चाहिए होता है. नेक्स्ट प्लीज. पॉजिटिव स्ट्रेस इन द सेंस कि कोई नया काम मिला, ये ठीक ठाक हो जाए, ये एक अच्छी बात है. लेकिन डिस्ट्रेस ये जब वो नेगेटिविटी में आ जाए कि अगर ये ना हुआ तो क्या हुआ, वो जो अनलिमिटेड इनफाइनाइट क्वेश्चनिंग जो शुरू हो जाती है माइंड के, दैट लीड्स टू डिस्ट्रेस.
तो आप यहाँ ग्राफ भी देख सकते हैं पॉजिटिव वे में शुरू हुआ, यूस्ट्रेस आपको अगर हायर लेवल पे जा रहे हैं तो ऑप्टिमली आपकी परफॉर्मेंस को बहुत ऊपर उठाएगा, लेकिन जब डिस्ट्रेस की स्टेट में आ गए यानी अननेसेसरी जिसको अपना बर्डन में लेना शुरू कर दिया जो आगे बॉडी को भी दे देगा वो स्ट्रेस, तो आपकी परफॉर्मेंस नीचे हो जाएगी। दैट्स ए बेल शेप्ड कर्व जस्ट लाइक नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व। नेक्स्ट प्लीज। देन फिर इस दोबारा इस ग्राफ को देखिए कि काम यूस्ट्रेस ड्रेस शांति से आप उठे पॉजिटिव स्ट्रेस की और आप एंड में नेगेटिव स्ट्रेस की ओर बढ़ने लगे, यानी कि स्ट्रेस बना हुआ है। इस बात को देखिए, बना हुआ स्ट्रेस जब यू स्ट्रेस था तो परफॉर्मेंस ऊपर उठी एनर्जाइज तक गए, लेकिन जब वो जरूरत से ज्यादा संभालना मुश्किल हो गया अननोन रीजन की वजह से स्टे कर रहा है, देन लीड्स टू फटीग एग्जॉस्ट इल हेल्थ एंड लास्टली ब्रेक डाउन एंड बर्न आउट। नेक्स्ट प्लीज। फिर उसके बाद यहाँ पर चर्चा का विषय होगा, यस बनी नेक्स्ट प्लीज। यू स्ट्रेस को अगर हम डिटेल में देखें, हेल्प्स टू प्रमोट हेल्थ एंड ग्रोथ, प्रेज फ्रॉम ए सुपीरियर फॉर हार्ड वर्किंग, कि आपको दोबारा वही स्टेट चाहिए होती है। कभी कभी होता भी है कि बार बार मन उसी अवस्था में जाना चाहता है, मुझे फिर सब कुछ वैसा मिले, तो यू स्ट्रेस का भी काम करती है अवस्थाएं। मोटिवेशनल एस्पेक्ट्स हैं, इट्स ए शॉर्ट टर्म, ठीक है, लेकिन दुख की बात है कि नेगेटिव स्ट्रेस लॉन्ग टर्म हो जाता है। इसके अंदर जब आगे हम देखेंगे फील्स एक्साइटमेंट इम्प्रूव परफॉर्मेंस, ये सभी सारे सिम्टम स्लाइड पर लिखे, यू कैन सी दैट एनेबल्स कंसंट्रेशन, कंसंट्रेशन बूस्ट की तरह काम करेगा क्योंकि पॉजिटिविटी है इसके अंदर, एक कूल कामनेस है इसके अंदर। नेक्स्ट प्लीज। और नेगेटिव साइड पर देखें डिस्ट्रेस, यस नेक्स्ट प्लीज। डिस्ट्रेस को देखें एडेप्टिव डिमांड्स दैट आर अननेसेसरी बर्डनिंग ऑन आवर सेल्फ, क्या आपको आपके ऊपर अपने ऊपर चाहिए, जिसे भी हम अपने ऊपर ले भी लेते हैं कि जैसे अगर कोई फर्स्ट आता है क्लास में स्टूडेंट, तो वो हर बार उसे ही फर्स्ट आना होता है, दूसरे स्टूडेंट से वो कंपेयर करता रहता है कि कहीं मैं ऊपर नीचे तो नहीं चल रहा, गैप ज्यादा कम तो नहीं रहेगा, वो आगे तो नहीं निकल जाएगा, ये जो कैलकुलेशन स्टार्ट हो जाती है दे ऑलवेज ड्यू टू डिस्ट्रेस। यहीं से ही स्ट्रेस से नींव रखी जाती है और लंबे समय में डिप्रेशन को भी फोबिया तक बात जा सकती है, जिसे हम कहते हैं इसके अंदर रहता है कि कहीं कुछ हो ना जाए, नेगेटिविटी, जिसे वहम की स्टेट भी कहा जाता है इसके अंदर, और अल्टीमेटली फिर आदमी इसके अंदर न्यूरोटिक स्टेट के अंदर चला जाता है। यू सी, अगर हम इसके अंदर शुरू करते हैं बात करें नेगेटिविटी स्टेट्स की, तो डिसऑर्डर होते हैं, देन न्यूरोटोसिज्म और एंड के अंदर सिंड्रोम आ जाया करती है, अगर ये सारी बातें ले लेते हैं। जैसे OCD ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर है, बेसिकली इसके पीछे स्ट्रेस ही एक वजह होती है कि कहीं ऐसा करने से ऐसा ना हो जाए, तो ये लंबी स्टेट में रहने की वजह से डिसऑर्डर उत्पन्न हो गया, और ऐसा आदमी फील्स अनप्लीजेंट, डिक्रीज परफॉर्मेंस एंड सो ऑन, यू कैन सी। नेक्स्ट प्लीज। टाइप्स इसकी देखी जाए कि एक्यूट स्ट्रेस है, क्रॉनिक स्ट्रेस है। एक्यूट स्ट्रेस जो है शॉर्ट टाइम के लिए होगा, वर्क प्रेशर की वजह से हो सकती है, ओवर एग्जर्शन, किसी टेम्प्रेरी स्टेट हो सकती है, इंक्रीज फिजिकल एक्टिविटी, सर्चिंग समथिंग बट यू मिसप्लेस इट। क्रॉनिक जो होता है थोड़ा सा ही उसका हायर वर्जन आ जाता है, यानी एब्स्ट्रैक्शन के अंदर आ जाता है, दैट एग्जिस्ट फॉर ए लॉन्गर ड्यूरेशन ऑफ टाइम बिकॉज ऑफ सर्टेन डिस्टर्बड सोशल इश्यूज, ब्रोकन स्ट्रेस, फैमिली मैरिजेस, कॉन्फ्लिक्ट्स हियर एंड देयर एटसेट्रा, एंड इट इज डेफिनेटली हार्मफुल फॉर आवर हेल्थ। नेक्स्ट प्लीज। स्ट्रेसर स्टिमुलाई की तरह काम करते हैं, स्ट्रेसर वर्क एज स्टिमुलाई फॉर अस एंड इट मे बी इंटरनल और एक्सटर्नल, ठीक है। टाइप्स की अगर बात करें फिजियोलॉजिकल, फिजियोलॉजिकल मीन जो बॉडी के ऊपर असर डालते हैं, जैसे केमिकल एजेंट्स, कई बार स्मोकिंग की वजह से हो सकता है, अल्कोहल कंजम्पशन की वजह से हो सकता है, नारकोटिक ड्रग्स की वजह से हो जा सकता है, ओवर मेडिकेशन की वजह से हो सकता है कि जिसकी वजह से आप वो मेडिकेशन ना लें, कंडीशनिंग हो जाती है, तब भी स्ट्रेस बॉडी में आने लगता है कि बॉडी नीड्स दैट वन। एंड फिजिकल एजेंट्स लाइक प्रोलॉन्ग इलनेस, इंजरी, हार्मोनल फ्लक्चुएशंस एटसेट्रा, इनएडिक्वेट स्लीप ऑलवेज लीड्स टू स्ट्रेस। अगर कहते हैं कि अगर एक रात पूरी नींद जाग ली नहीं ली जाए, देन इट अफेक्ट्स आवर बॉडी क्लॉक, बायोलॉजिकल क्लॉक फॉर वन वीक तक के लिए हमारा सिस्टम डिस्टर्ब हो जाता है, अगर बाई चांस हम पूरे नाइट हम ओवर नाइट हम स्लीपलेस रह जाए। एंड देन न्यूट्रिशन इम्बेलेंसेज हो जाए, ओवर डोज ऑफ प्रोटीशन, अंडर डोज ऑफ न्यूट्रिशन इज ऑल्सो लीड टू स्ट्रेस। नेक्स्ट प्लीज। सोर्सेज, इंटरनल स्ट्रेस की बात की जाए तो दे ओरिजिनेट विद इन, अंदर ही उसका कारण है, जैसे कोई साइकोलॉजिकल फिजियोलॉजिकल हो सकते हैं। एक्सटर्नल जिनके सोर्स बाहरी हैं, जैसे किसी दूसरी जगह पर हम जाएं, वापस बैक प्लीज, जैसे किसी संबंधी का संसार से गमन हो जाए, तो दैट ऑल्सो लीड्स टू स्ट्रेस। तो इसके अंदर ये कहा जाता है, कहते हैं टाइम इज द बेस्ट हीलर, बट हर बात को टाइम भी हील नहीं कर पाता, तो एक्सेप्टेंस इज द बेस्ट हीलर, उसे स्वीकार कीजिए। यू सी, दो बातें आपको सिखाएंगी स्ट्रेस से ओवरकम करना, एक होगा मैनेजमेंट और दूसरा होगा एक्सेप्टेंस। इफ मैनेजमेंट फेल्स
यू गो फॉर एक्सेप्टेंस, इट इज ओनली की, ये दो की हमारे पास होती हैं। अगर कोई आदमी स्ट्रेस को काबू नहीं कर पा रहा तो समझ लीजिए ना वो मैनेज कर पा रहा है ना ही वो एक्सेप्ट कर पा रहा है। तो मैनेजमेंट इज ए काइंड ऑफ एक्सटर्नल एक्ट, एक्सेप्टेंस इज एन इंटरनल एक्ट दैट यू हैव टू गो टू कॉम्बैट द स्ट्रेस। एंड डेवलपमेंटल स्ट्रेस दैट्स मीन बिगिनिंग ऑफ स्कूल लाइफ फॉर ए पर्सन। आप भी कोई पहला दिन आप देखिए कहीं ऑफिस में ज्वाइन करते हैं चाहे किसी कोर्स में करते हैं कहीं जगह शिफ्ट करते हैं कुछ भी होता है पहला दिन थोड़ा सा एंग्जाइटी के फॉर्म में जाते हैं अपने साथ लेकर कि जाने क्या होगा लेकिन थोड़ी देर में सब कुछ कूल हो जाता है। सिचुएशन कोई अचानक परिस्थिति आ जाती है कोई नेगेटिव जैसे डिवोर्स हो गया कुछ किसी की डेथ हो गई या अचानक वहाँ जा करके देखना है कि इस नेगेटिव कंडीशन को फेस करना है तब भी स्ट्रेस हमारे अंदर होगा। जी नेक्स्ट प्लीज। नेक्स्ट प्लीज। इंडिकेटर इसके होंगे फिजियोलॉजिकल साइकोलॉजिकल कॉग्निटिव, इस पर चर्चा है आगे बात करते हैं। जी नेक्स्ट प्लीज। फिजियोलॉजिकल की बात की जाए तो साइन सिम्टम्स स्ट्रेस रिजल्ट फ्रॉम एक्टिवेशन ऑफ सिंपैथेटिक इन न्यूरो एंडोक्राइन सिस्टम ऑफ बॉडी, इसके अंदर पूरी न्यूरोलॉजिकल सिस्टम हमारा एक्टिव हो जाता है। राइट हैंड पे आप पिक्चर देख सकते हैं, नोटिसेबल इफेक्ट्स एंड हिडन इफेक्ट्स बताए गए हैं कौन से कहां पर छुपे हुए हैं। जब भी आप एंग्जाइटी में होते हैं तो सबसे पहले सिम्टम आता है आपकी हार्ट बीट बढ़ और हार्ट बीट इसलिए बढ़ता है कि एड्रीनलिन हमारे किडनी के ऊपर एड्रीनल ग्लैंड होती है इससे सीक्रेशंस ब्लड में आ जाते हैं हार्मोनल सीक्रेशन दीज आर डायरेक्टली सीक्रेटेड इन द ब्लड दैट्स व्हाई दे लीड टू इंक्रीज इन हार्ट बीट और वो थोड़ी सी अनप्लीजेंट स्टेट हो जाती है। तो उसके लिए जरूरी होता है कि हम एक तो फटाफट अभी मैं आगे बात करूंगा कि अल्फा ब्रीथिंग करें डीप ब्रीथिंग करें तो उस एक्सेसिव हार्ट बीट को हम कंट्रोल कर सकते हैं। पसीना जैसे निकला है तो वो धीरे धीरे कंट्रोल हो जाएगा उन मैकेनिज्म से, लेकिन फिजियोलॉजिकल इंडिकेटर ये आपके सामने है कि जुबान लड़खड़ा जाना सूख जाना ये सब इसी के इंडिकेटर है। नेक्स्ट प्लीज। मानी नेक्स्ट प्लीज। एंजाइटी फियर डिप्रेशन कॉग्निटिव इंडिकेटर्स अगर देखा जाए तो प्रॉब्लम सॉल्विंग दैट्स द बिगेस्ट फॉर्म ऑफ लर्निंग जिसको कहा जाए। It helps you to combat the situation and keeps you at front foot also. Structuring means manipulation of a situation. Threatening events don't know. Mentally you go for that. You go for arrangement. You go for what should I say? A kind of manipulation also that इसके बाद ये हो जाएगा उसके बाद वो हो जाएगा. You go like that. Self-control, assuming manner, facial expression that conveys a sense of being in control. बहुत से लोग चेहरा देख के समझते हैं तनाव में लेकिन ऐसा होता नहीं है. हर वक्त कोई चेहरा भी कोई इंडिकेटर नहीं है कोई मिरर नहीं है कुछ और वजहें भी हो सकती हैं। तो मेनी पीपल टेंड टू कंट्रोल देयर फेशियल एक्सप्रेशन शो दैट दे आर एंजॉयिंग द लाइफ बट दिस नॉट सो, वो कहीं ना कहीं रिफ्लेक्ट हो ही जाता है। सप्रेशन दैट इज विलफुल पुटिंग ए थॉट और फीलिंग डेलिब्रेटली समथिंग इज कैन ऑल्सो एक्ट एज इंडिकेटर फॉर दैट। डे ड्रीमिंग पुटिंग आवर सेल्फ इन सिचुएशन दैट कीप्स ऑन दैट सिचुएशन कैन एक्ट एज कॉग्निटिव डिसऑर्डर। यस नेक्स्ट प्लीज। समय पर काम कीजिए आधी समस्याएं स्ट्रेस में खत्म हो जाएंगे इफ यू अडैप्ट टू द टाइमिंग्स एंड देन आफ्टर दैट काम उतना लीजिए जितनी आपकी क्षमता हो। कई बार हम औरों को पीछे छोड़ने के लिए कि वो ये कर रहा है तो मुझे भी ये करना है क्षमता हमारी वो होती नहीं है उसके अंदर क्योंकि हर कोई अलग अलग है। तो क्षमता के अनुसार काम कीजिए। टेक योर टेक द असाइनमेंट्स न्यू जॉब्स एज पर योर कैपेबिलिटीज कैपेसिटी एंड देन अडहेर टू द टाइमिंग्स दीज आर टू एसेंशियल थिंग्स टू कॉप विद स्ट्रेस एंड देन नर्चर हेल्दी स्कूल एंड वर्क एटीट्यूड्स। दूसरों के पीछे बैक बाइटिंग करना दूसरों का कॉमिक मजाक उड़ाना ये कहीं ना कहीं इंडिकेट करता है कि आप कहीं ना कहीं स्ट्रेस में यू आर फीलिंग इनसिक्योर ऑफ अदर्स। तो इसलिए थोड़ा सा एक हेल्दी एटीट्यूड रखें अपने आसपास के लिए कि हर कोई अपने हिस्से की प्रोग्रेस करे। लेट मी आल्सो गो ऑन द ट्रैक एंड नेवर मेक प्रॉमिसेस दैट आर बियॉन्ड योर कंट्रोल। उम्मीद से बढ़ करके प्रॉमिस ना करें कि जो आपके लिए अपनी जानलेवा बन जाए। बात वो कीजिए जो थोड़ा मेटेरियलिस्टिक हो। नेक्स्ट प्लीज। एंड एक पॉजिटिव सेल्फ कंसेप्ट लाइए। यू रिमेंबर यू आर नॉट द ओनली person in this world, जिसके बाद वर्ल्ड खत्म हो जाएगा। यू आर सिंपली ए पर्सन हु लिव्स इन दिस वर्ल्ड। पॉजिटिविटी के साथ लाइए कि मैं भी आकर वही हूँ जिसके ऊपर दुख सुख आते हैं तो जिन बातों को मुझे सहना है, ये नहीं कि जाने क्या हो जाएगा मेरे साथ, ऐसा कुछ नहीं होगा। पॉजिटिव सेल्फ कंसेप्ट रखिए इसके अंदर। रेस्पेक्ट अदर्स, रेस्पेक्ट देयर फीलिंग्स, वही सोचिए। अक्सर यही देखा गया है कि हम मुंह से या हाथ से वो एक्शन कर डालते हैं जो सामने वाले को बुरा लगे तो लगे, लेकिन वही एक्शन जब हमारे साथ होता है तो हमें बहुत बुरा लगता है। इसलिए ये देखिए करने से पहले कि उसका सामने वाले पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा।
रिलेशंस के साथ रिलेशन में पॉजिटिविटी रखिए, आधे स्ट्रेस आपके यूं भी खत्म हो जाएंगे। एंड सॉरी खाली वर्बली ना कहें, जैसा कि लास्ट में लिखा ना, फील भी करें उसको, वरना सॉरी तो बहुत आसान वर्ड होता है इसके अंदर कहना इसके अंदर। एंड आई ऑफन से डोंट बी रिलीजियस, बी स्पिरिचुअल, ये भी आपको थोड़ा सा स्ट्रेस को कॉप करने में मदद करेगा। हेल्थ प्रमोटिंग एक्टिविटीज में रहिए, योगा करिए इसके अंदर, और कोई भी बात पॉजिटिव नेगेटिव हो तो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लीजिए, उससे पीछे मत हटिए इसके अंदर। लेकिन यही होता है कि अगर अच्छे काम किए तो हमारे हैं, बुरे काम किए तो सामने वाले, ऐसा नहीं होता है इसके अंदर। या फिर एक साहस भी चाहिए कि अगर हमने गलत किया, गलती हुई है तो हमें एक्सेप्ट करना होगा। एंड एंजॉय द कंपनी ऑफ अदर्स इन द सेंस दैट कॉग्निटिव डेवलपमेंट भी होती है, सोशियो कॉग्निटिव डेवलपमेंट होती है। व्हेन वी सी अदर्स देन आवर कॉग्निशन रिस्पॉन्स टू दैट, तो दैट इज वेरी नेसेसरी टू बी विद अदर्स। अगर आप अकेले में रहेंगे तब भी ये डिप्रेशन स्ट्रेस आपको रहेगा, एक तरह का इनसिक्योरिटी मन में रहेगी कि जाने फेस करने पे क्या होगा। सो एंजॉय द कंपनी ऑफ अदर्स। मैं तो बड़ा अच्छा पढ़ रहा था, किसी ने कहा था कि स्ट्रेस तो जिंदगी में है ही, तो क्यों ना उसे एंजॉय कर लिया जाए। बात तो ठीक भी है, व्हेन यू कांट गेट रिड ऑफ स्ट्रेस लेट अस एंजॉय दैट, सो दैट शुड बी द स्पिरिट ऑफ दैट। नेक्स्ट प्लीज, स्ट्रेस मैनेजमेंट की देखिए लिखिए, इसके अंदर लाफ्टर भी इनकी हम चर्चा लेंगे, लेकिन जो इसमें नहीं दी गई है वो भी मैं इसमें ऐड ऑफ करूंगा। नेक्स्ट प्लीज, सबसे बढ़िया इसके अंदर दी गई है हंसना, देखिए कितना मासूम चेहरा है। मेरे पास इस टाइम कुछ पिक्स है लेकिन मैं दिखा नहीं सकता। एक वही आदमी जब तनाव में होता है और वही आदमी जब मुस्कुरा रहा होता है, दोनों की पर्सनैलिटी में फर्क आपको दिखता है। सो एंजॉय द लाइफ, लव विद लाइफ, एंड उसके कोई बेनिफिट्स बताया है, अगर ब्लड प्रेशर आपका लो रहेगा इसके अंदर, और ये भी कहा जाता है कि हंसने के लिए ज्यादा मसल्स की जरूरत है, रोने के लिए कम मसल्स की। तो इसकी फिलॉसफी यही होती है कि किसी को हंसाना बहुत मुश्किल काम है, किसी को रुलाना बहुत आसान है। लेकिन हंसाने या हंसने में ये ध्यान रखिएगा कि आप हंस कैसे रहें और आप हंसा कैसे रहें, इसमें कोई फूहड़ता नहीं होनी चाहिए। देखिए हम हंसमुख हैं, हम कोई मस्खरे या जोकर नहीं है कि हम कॉमेडी कर रहे हैं, मिमिक्री कर रहे हैं, हम हंसमुख हैं। हंसी है जिंदगी के साथ, हंसना, हंसने की भी कीमत होनी चाहिए, जिसको हम बोलते हैं कीमत। मतलब ये नहीं कि तो हर वक्त हंसते ही रहते हैं, ऐसा भी नहीं। एंजॉय द लाइफ, फील प्लेजर, फील बीन ए प्लीज स्टेट, लाफ, स्माइल, वर्क विद अदर्स, इससे आपका सेंस ऑफ स्ट्रेस कम होगा। जी नेक्स्ट प्लीज, यस नेक्स्ट, ऑटोजेनिक ट्रेनिंग, ऑटोजेनिक ट्रेनिंग वापस चलिए प्लीज। इसके अंदर बताया गया है कि आप अपने आप को एक स्टेट ऑफ रिलैक्सेशन में रखिए, सबसे बेस्ट वही होता है, लाइंग डाउन होता है। इसी के अंदर आ जाती है अल्फा ब्रीथिंग, आप जो अनुलोम विलोम करते हैं जिसमें आप एक नॉस्ट्रल से सांस लेते हैं फिर आप दूसरी छोड़ते हैं, लेकिन अल्फा ब्रीथिंग के अंदर ये बताया जाता है कि सबसे अच्छा जो पोस्चर आपको लगे आप लेट जाइए जैसे आप लेटे हैं, और आप ऐसे समय में दोनों ही नॉस्ट्रल से सांस अंदर खींचे, जैसे सांस लिया उसे रोकिए से पांच तक काउंट कीजिए और मुंह से उसको पांच तक गिनते हुए छोड़ दीजिए। यानी नॉस्ट्रल से सांस ले रहे हैं, सपोज पांच तक गिना, अंदर रोका पांच तक गिना, मुंह से छोड़ा पांच तक गिना, ये एक साइकिल पूरा हुआ है। आप केवल इसको 20 बार करके देखिए और ये आपके अनुलोम विलोम के 50 टाइम्स के बराबर होगा, क्योंकि इसमें दोनों नॉस्ट्रल से आपने सांस लिया, ऑक्सीजन डबल जा रही है, दोनों ही नॉस्ट्रल से ऑक्सीजन बाहर आ रही है, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर आ रही है, डेफिनेटली हेल्प्स यू। तो ये कुछ तरीके होते हैं इसके अंदर जिससे कि आपको आराम मिले, इसको कभी ट्राई कीजिएगा। नेक्स्ट प्लीज, यस नेक्स्ट प्लीज, यस सर इट्स नेक्स्ट। मेडिटेशन के बारे में तो कहने की जरूरत ही नहीं है कि ये कितना प्राचीन काल से चला रहा हमारा योगियों का एक स्ट्रेस कोपिंग मैकेनिज्म है, दैट एंड वी फोकस एट सम पॉइंट, देयर इज अ फोकल पॉइंट। एंड कहा जाता है कि एक विचार आने और जाने के बीच का जो गैप है उस पर फोकस करना ही मेडिटेशन, यही होता है। लेकिन उस ड्यूरेशन को आप कितना बढ़ा पाते हैं, से फ्रॉम माइक्रो सेकेंड्स टू मिनट्स इज योर कॉम्पिटेंस। नेक्स्ट प्लीज, यस नेक्स्ट, ब्रीदिंग इसके अंदर बोला, ये जैसे होता है किसी बच्चे को सांस लेते हो देखो आपने, जैसे कुछ महीने का हो तो वो बेली से ब्रीद करता है, हम लोग मुंह से या नोज से करते हैं, हम लोग अपने रिब्स को उठाते हैं, लेकिन नहीं, ये बेली से कीजिए इसको, बेली से छोड़िए तो आप गहरे सांस अंदर लेंगे, तो इस तरह से भी ज्यादा ऑक्सीजन आपको दिन भर में मिलती रहेगी। और ये तो आप चाहे कोई पेपर दे रहे हैं, एग्जाम कर रहे हो, तब उस समय भी आप कर सकते हैं, तो एकदम ऑक्सीजन आपको मिलेगी और जिससे कि आपकी एफिशिएंसी बढ़ेगी और जो टेम्पररी स्ट्रेस है वो भी उसे बाहर आने में मदद मिलेगा। इसका ये भी तरीका होता है कि अगर आप ऑक्सीजन कंजम्पशन ज्यादा नहीं कर पा रहे किसी वजह से, तो आप एक्सहेल एकदम कीजिए, जैसे सांस बाहर फेंकना होता है वो भी 5-7 बार कीजिए, तब भी एकदम आपका जो नेगेटिविटी की स्टेट है उस पर आपका कंट्रोल आ जाएगा as prescribed by psychiatrists. Next, please.
योग निद्रा कहने की जरूरत नहीं है जिस ढंग से ये लेटे हुए हैं योगी, तो इसके अंदर भी आप रिलैक्स स्टेट में, और गौर से देखिए हाथ आसमान की तरफ है, बिल्कुल जैसे कोई रिलैक्स स्टेट में है, माथे पर कोई बल नहीं है, तो दैट इंडिकेट्स यू आर इन स्टेट ऑफ रिलैक्स। बट इसमें ये ध्यान रखिएगा योग निद्रा से निद्रा में ना चले जाए, क्योंकि ये इसमें व्यक्ति सोया हुआ नहीं होता है, उसके केवल थॉटलेस होता है, लेकिन निद्रा में जाने पर तो खैर आप समझते ही हैं, तो ज्यादातर चांसेस इसके ये भी होते हैं कि लोग योग निद्रा से निद्रा में जाते हैं, इस पर भी हमें कंट्रोल करना होगा। नेक्स्ट प्लीज, एबीसी स्ट्रेटजी, अवेयरनेस, बैलेंस, कंट्रोल। ये थोड़ा एक माइंड मेकअप के लिए कि व्हाट कॉजेज यू स्ट्रेस, आप उसे पहचानिए, हाउ डू यू रिएक्ट, उन्हें पहचानिए। इसके अंदर ये भी कहा जाता है कि डायरी आप लगा बनाकर रखें तो आपको इंडिकेटर्स पता लग सकते हैं कि आपको किन किन बातों से स्ट्रेस हुआ करता है। फिर एक बैलेंस बना के रखिए पॉजिटिव नेगेटिव स्ट्रेस के अंदर, ये कुछ चीजें पॉजिटिव भी हैं कि कल ये असाइनमेंट देनी है, पॉजिटिव है, लेकिन अगर इतना स्ट्रेस हो गया कि नेल बाइटिंग शुरू हो गई और चड़चड़ाहट पैदा हुई, दैट मीन नेगेटिव स्ट्रेस के अंदर जा रहे हैं। अब उसने उस पॉजिटिव स्ट्रेस के आसपास कुछ शेल बनाना शुरू कर दिया उस आदमी ने, कि जैसे नहीं दिया तो क्या होगा, अच्छा नहीं हुआ तो क्या होगा, तो इससे नेगेटिविटी आनी शुरू हो जाएगी। तो पॉजिटिव स्ट्रेस, जो यू स्ट्रेस हमने बोला था, वो भी क्या नाम है, अपनी तरह से जगह खोने लगेगा और नतीजे हम डिस्ट्रेस की तरफ। नेक्स्ट प्लीज, अवेयरनेस, मैनेजिंग स्ट्रेस इज अवेयरनेस, द इनिशियल स्टेप इन मैनेजिंग स्ट्रेस इज अवेयरनेस, बी अवेयर ऑफ स्ट्रेसर्स, इन बातों से आपको तनाव होता है उन्हें अवॉइड कीजिए या एक्सेप्ट कीजिए, बट उनसे एस्केप मत कीजिए। जैसे अंधेरे से किसी को डर लगता है अगर, तो उससे स्ट्रेस होता है, तो ये नहीं कि हम अंधेरे को बिल्कुल ही हम जाना छोड़ दें, डर है, ऐसा नहीं, अंधेरे में उसका डर निकालिए, तो अवॉइड करना एक अलग बात है, एस्केप करना एक अलग बात, तो डोंट फॉलो एस्केपिज्म। नेक्स्ट प्लीज, इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन, अगर आपके अंदर कोई तनाव है किसी बात को लेकर के, तो किसी अपने अच्छे हमदर्द से आप उसे शेयर कीजिए, लेकिन वो वाकई फिर वो हमदर्द होना चाहिए, कल को ये ना हो कि वो बात समझे इंटरनेट पे ब्रॉडकास्ट हो चुकी हो, क्योंकि ये बातें पर्सनल भी हमारी हुआ करती हैं। तो एक अच्छा कुछ ऐसा दोस्त साथी देखिए, फैमिली मेंबर कोई भी हो जिनके साथ आप उनसे बातचीत आप कर सकें। नेक्स्ट प्लीज, पॉजिटिवली सोचिए, नेगेटिव ही क्यों सोचा जाए। देखिए पानी हमेशा ऊंचाई से नीचाई की ओर जाता है, जब मोटर पे भी जब पानी चढ़ाना होता है बिल्डिंग में, तो नीचाई से ऊपर भेजने के लिए हमें बड़ा प्रेशर लगाना पड़ता है, मोटर जाती है तभी पानी नीचे से ऊपर जाता है, और पानी ऊपर से नीचे अपने आप आता है। इसी तरह मन का स्वभाव है, मन नेगेटिव के लिए अपने आप आएगा, लेकिन पॉजिटिविटी के लिए आपको एक धक्का लगाना पड़ेगा, मेहनत करनी होगी, वो मेडिटेशन का हो या अपनी पर्सनैलिटी इंप्रूवमेंट का हो, तब होगा जाकर के, क्योंकि नेगेटिव जो थॉट्स होती हैं हम इनके लिए ज्यादा संवेदनशील होते हैं, पॉजिटिव के लिए नहीं होते, क्योंकि नेगेटिव थॉट्स के साथ हमारी सिक्योरिटी इश्यू जुड़ा होता है। तो नेचुरल है कि कोई भी आदमी नेगेटिव थॉट्स की तरफ जाएगा, बस यही बैलेंस रखना है कि उसी से हम नेगेटिव की ओर क्यों जाए, पॉजिटिव की ओर क्यों ना जाए। सोचिए कि अगर ऐसा पॉजिटिव हो गया तो क्या होगा, रादर देन सोचा जाए कि नेगेटिव हो गया तो क्या हो गया। तो मैनेज कीजिए स्ट्रेस के अंदर बारे में, अपने थॉट्स के इंचार्ज खुद बनिए, उनका चार्ज लीजिए, और अपना एक मेंटल एनवायरनमेंट पीसफुल रखने की कोशिश कीजिए। नेक्स्ट प्लीज, अपनी सीमाएं जानिए, ये नहीं कि यू आर सुपरमैन, हर रेमेडी कहते हैं यू आर अ रेमेडी ऑफ ऑल डिजीजेस, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। इसके अंदर ये भी आपको ऑलराउंडर बनाने के लिए भी ना सोचें, बी ए स्पेशलिस्ट आल्सो। ठीक है अपने हिस्से का जितना काम है हम कर रहे हैं, दिल से कर रहे हैं, कोई बिल्कुल कमी नहीं छोड़ेंगे, लेकिन हम हर जगह ही हमारा वहां पर हो तो ये भी एक स्ट्रेस में लाने के लिए जिम्मेदार हो जाता है इन बातों। नेक्स्ट प्लीज, कनेक्ट विद अदर्स बताया गया, दूसरों से जुड़िए, दूसरों के साथ शेयर कीजिए, लेकिन एक अच्छे इंसान की तरह, ये नहीं कि आपसे किसी ने शेयर किया, जैसे मैंने पहले कहा था कि आप किसी से शेयर करें, अब आपसे कोई शेयर कर रहा है आप उसे कंसोल करके फिर दूसरों को आप उसकी प्राइवेसी खत्म कर दें, ऐसा भी ना करें। बी ए गुड ह्यूमन आल्सो, आप दूसरों के सीक्रेट्स कितनी देर तक रख सकते हैं, दैट इंडिकेट्स यू आर डिग्री ऑफ ह्यूमनिज्म आल्सो। तो गुड वे टू कॉम्बैट सैडनेस इज बी इन कॉन्टैक्ट विद अदर्स, लिव विद अदर्स, सर्वाइव विद अदर्स, कंट्रीब्यूट विद अदर्स, एसर्ट विद अदर्स, I said debate with others, negotiate with others. These are the way to handle this stress. Next, please. Yes, next. Manage the time. Yes. किसी के पास 25वां घंटा नहीं होता है, सभी के पास वही 24 hours हैं, और इसी में time management कीजिए। यकीन मानिए आपके 50% समस्याएं stress की खत्म हो जाएंगी if you are able to manage your time. Otherwise, mountain will go on building and it will lead to stress ultimately when you don't do the jobs at proper time. Next, please. Problem solving. Yes. First of all, assess
the situation. That is, it will help you try to arrive at conclusion or some solution also. That is ultimate set of problem solving. Formulate the what you are intending. Then what are the alternatives available? Assess the pros and cons of a thing. Then select a path that is more suitable to you, that is least harmful to you. Then evaluate the plausible outcomes. If they can be done, all this process leads to problem solving or coming out of stress. Next, please. Yes. Thank you very much. Agar kisi ko koi kuch puchna ho, the questions are welcome. Thank you very much, sir, for enlightening us by sharing your views. To the students who are from Hindi medium also, any query, inquiry, problem, issue are welcome to discuss. Thank you, sir. Thank you for enlightening us by sharing your views. Now we will be having a question and answer session. As our participants want to address some of their questions. So shall we start, sir? Please. Yes. There is one question from Soumya Panigrahi. She asks that how eustress is good for us. Definitely it is good for you. Dekhiye, koi bhi aapko naya kaam aapko milta hai. Say doing some job, family. It keeps you motivating. It brings you all your psychological aspects into operation. ये होना भी चाहिए. Suppose किसी खिलाड़ी का किसी टीम में चयन हुआ है, अब उस पर ये प्रेशर है कि वो अच्छा खेले. ये तो नहीं होगा कि ठीक है मेरा सिलेक्शन तो परमानेंट हो गया, मैं खेलूँ ना खेलूँ तो कैसे परफॉर्मेंस इंप्रूव होगी? कभी नहीं. लेकिन यूस्ट्रेस जो पॉजिटिविटी स्टेट में है वो करेगा कि खिलाड़ी लगातार अच्छा परफॉर्म करे तब ये टीम में बना रहेगा. तो दैट्स डेफिनेटली स्टेट हो जाती है. हम इसके साथ जो आसपास का सामान जोड़ने लगते हैं ना, दैट लीड्स टू दिस. यहां दिक्कत हो जाती है, वो फिर बॉडी फिर झेल नहीं पाती, माइंड झेल नहीं पाता. जी ओके. सो आवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम प्रीति गोयल. शी आस्क्ड दैट रोल ऑफ टीचर, व्हाट इज द रोल ऑफ टीचर टू कोप विद स्ट्रेस. रोल किस बात के लिए, स्टूडेंट्स के साथ या अपने लिए? स्टूडेंट को स्ट्रेस फ्री रखने के अंदर यही है कि सबसे बड़ी बात है हमारा जो एग्जामिनेशन सिस्टम है और करिकुलम है, आधा तो ये जिम्मेदार है. स्टूडेंट तो क्या, टीचर भी स्ट्रेस में रहता है. किसी को सिलेबस पूरा करना है तो किसी को सिलेबस पूरा करवाना है, ये समझ सकते हैं इस बात. तो इन बातों को समझना जाए कि एक बात जो सबके साथ है, आई एम नॉट एक्सेप्शन, इसको एक्सेप्ट कीजिए, सभी के साथ है एंड आई एम डूइंग माई बेस्ट, दैट्स इट. And third thing, I am a human also. इन बातों को करिए. और चौथा ये समझिए कि what I am doing is right. एक self confidence भी रखना होगा. इन चार पांच बातों को आप रखिए, you will be stress free also. The same is applicable for yourself own also as a human also, not for students when you are acting with respect to students, but for yourself own also that you are a human being and apply these in your life. जी. So there is another question. When stress is due to class teacher, boss or family members, which cannot be avoided, which stress management techniques can be used to cope up with this kind of situation? Then go to that strategy. Dekhiye, when you can't change your boss, your officer, your कोई भी ऐसी घटना को संबंधी आ जाते हैं, हो जाता है. तो इन बातों को स्वीकार कीजिए. समय कभी भी एक सा नहीं रहने वाला. रात चाहे कितनी लंबी हो, सवेरा होता है, और दिन चाहे कितना लंबा हो, ठंडी रात आती ही आती है. स्वभाव भी सामने वाले का बदलता है. और देन डू योर बेस्ट. सिंपली ये मत प्रभावित कीजिए कि वो क्या कहेंगे, वो शाउट करेंगे, वो डांटेंगे. आप अपना काम बेस्ट करें, कॉन्शियस, क्लियर, एफर्ट सिंसियर, देन व्हाई टू फियर. सीधी सी बात, आपने बेस्ट काम कर दिया, आपकी कॉन्शियस जानती है, उसके बाद भी सामने वाला डांट डपट कर रहा था, लेट द शो गो ऑन. तो फिर थोड़ा हैबिचुअल बन जाना होगा उसके अंदर. बाकी ऐसी कोई बात नहीं है. कोई भी चीज, कोई भी शब्द आपकी सेल्फ एस्टीम को कम नहीं कर सकता, ये जान के रखिएगा. क्योंकि सामने वाले का स्वभाव है, ये वो वक्त पे काम नहीं कर रहा है, उसका स्वभाव है, उसको बोलना ही बोलना है. सो लेट इट बी एंड देन गो एट योर ओन टास्क.
Thank you, sir. Thank you very much. And I hope that our audience would have got their answers. Thank you, sir, for enlightening us with your precious views. Thank you very much. Now, moving towards the next segment, let us welcome our next expert in the house, Dr. Anjali Shaukeen, who would be taking this session on the theme of motivation. Ma'am is presently working as an assistant professor at University School of Education, Guru Gobind Singh Indraprastha University. She has been a teacher educator for 9 years. She has published many research papers, journals, and books in respective field of education. She has organized many literary and cultural activities. We are glad to have you here, ma'am. And now I request ma'am to take over the session. Over to you, ma'am. Thank you, Asta. I'm audible? Yes, ma'am, you are audible. Yes, ma'am. Yes. Hello, students. A very good afternoon. Respected colleagues, hope you all are safe and sound during this crucial time of COVID-19. I hope that this pandemic will get over very soon. We all are facing very critical situations. Yes, in morning I was watching news, and in news it was depicted that 33 lakh students have been affected due to this COVID-19. They are worried about results, they are worried about admissions, they are worried about exams and many other reasons of the worry. The time is demanding high motivation on the part of students, on the part of teachers, on the part of students. So by knowing how to start a day and how to set our mind, it is really helpful in the motivation. So today I will be sharing my views on how to motivate students, how to motivate ourselves, and how to motivate ourselves and others. So Bani, please put on my slides. So first of all, before moving that how we have to motivate ourselves and how we can motivate to others, first of all, we'll discuss with motivation. So what is motivation? Next, please. So how we can define motivation? Motivation, we can define it as a driving force. A driving force here means something which compels us, which something compels us to do something. So this means we initiate to do the things, and that directs our behavior. So in that way, we can say that it is defined as driving force that initiates and directs the behavior. It is a kind of internal energy. Look, students, when we talk about the motivation, it is always we talk about the internal things. Though we discuss that there are two types of motivation, the intrinsic and the extrinsic. But actually, motivation jo hota hai, that is from the within, that is the internal. It is the internal energy which drives a person. Person here, we are the person. We as a teachers are the person. We as a, you are the students. So you are the person to do something in order to achieve something. So this means we do, that is a drive is something which compels us to do something, to achieve something. Next, please. So we can say that in totality, the motivation is, it is a process of arousing and sustaining interest. So when I'm saying arousing, it means it is aroused. It is developed. So it is aroused as well as it can be sustained. So it is the process of arousing and sustaining interest in any activity in order to achieve a goal. Whatever we do for achieving the goals. Next, please. So here we see the motivation process. In this process, we can see that the first stage is need.
why students, why we motivate, why we feel motivated to do? Because we are having the need. We are having the need. If we are not having the need, we will not do something. This is the first requirement, that we should have the needs, then only we will do something. When we do something, it's your drive. That is, it is something compelling you to do something. If this is the first stage, then the second stage is about action, that we will do some actions. If we have the drive, then only we do the action. Excuse me, ma'am. And then the third stage comes, that is the satisfaction. So this means, when we say that there is a need, if there is a need, we will do something, that is the drive. And if we do something, the action, we will do some actions, we will do something, and then only we get the satisfaction. Next. So this is the whole process of the motivation. The next. Excuse me, ma'am. Hello. Yes. मैम थोड़ा सा डिस्टरबेंस आ रहा है आपके कनेक्शन में. मैम थोड़ा सा डिस्टरबेंस आ रहा है आपके कनेक्शन में. व्हाई आई थिंक इट्स ओके फ्रॉम माय साइड. मैम योर वीडियो इज समटाइम्स नॉट विजिबल. आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू प्लीज काइंडली स्विच ऑफ योर वीडियोस. I think in between some noises are there. Maybe that is the reason, Bani Preet. I think here from my side the signal is okay. From my side the signals are okay. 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 Not solved. I think some students have put their videos on. That's why I also heard so many noises in between. Yes. But I think the there is no signal problem from my side. Okay, ma'am. Okay. Please, okay. Ma'am. Yes, ma'am. And if it okay, then should I continue? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes. So the next one is, we can see in this picture that there are so many things which are related with the motivation. That is the goals, the attitude, the success, the performance, support, and idea. So now see, first of all, we'll discuss about this goal. What is goal? What is how? Why we are saying that the goal is related with the motivation? If we are having the motivation, if we are motivated, then only we can achieve the goals. So this means for achieving the goals, motivation is required. Then how is our attitude? We are having the positive attitude. If we are having the positive attitude, definitely we will do the things. So this means for doing the things, the positive attitude is required. Then for success, this means that if we want to succeed in our field, we definitely want the motivation. Next is performance. Here the performance means when we are motivated, when we want to do, ultimately we will perform better. We will prove ourselves. Here support means if a person is positive, he will definitely help the other to succeeding, so to progress. And the last thing is the idea. This means when we are motivated, so many new things will come in our mind. We will feel motivated. Next, please. Next. Hello, Bani Preet. Next, please. Yes, ma'am. Ma'am, I have shared the screen. Hello. Yes, ma'am. I have shared the screen. Am I audible? Yes, ma'am. You're audible, but I think you are unable to see my window. Next slide. Ma'am, you're not audible to us. It is the same. Sorry, yes. Hello. Ma'am, you are not audible right now. Hello. Yes, ma'am, you are audible enough. Hello, Bani Preet. Yes, ma'am. Hello.
Is it visible to you now? Yes, I am able to hear you. Am I not audible? Ma'am, you are audible. Please continue, ma'am. Hello. I am not audible. Ma'am, you are audible. Please continue. Okay, next slide, please. Okay. So the next slide, please. So we were discussing about the goals, the attitude, the success, the idea, the support and performance of regarding the motivation. So the next slide is regarding about how we can help. So if we help others, if we help others, definitely it will help us. So I'm not able to see my next slide, Manipreet. Ma'am, I'm shared my screen with you. Should I again share it? I'm sharing my screen again and again. Yes, I can. Yes. Now it's visible. So please, now it's visible. Okay. So my next slide is that we can see the picture here, that one person is holding the hands of the another person. So in this we can say that if it is written a quote that a great man is one who can make a small man feel great and perform. So this means when we help others, we will also succeed. Okay, next please. Yes, next is this scene is a very famous Maslow's hierarchy of needs that Maslow's has given the hierarchy of needs. So in this hierarchy, our honorable vice chancellor also has spoke in his inaugural address. He also talked about the Maslow's hierarchy of needs. So if we can see that there is a first need for which we work. The first need is the physiological or the survival needs. So this is the first need for which we work. This means to satisfy our hunger, to satisfy our thirst, we do the work. And then only these needs are fulfilled. The second need is in the Maslow's hierarchy is about the safety needs. So safety needs here means that once we have achieved our physiological needs, then the next needs comes, that is the safety needs. So in this, we want to secure ourselves. We need to secure ourselves from any type of danger. Then the third need comes, that is is the belongingness and love needs. So this means this is the next need which comes in the hierarchy, that we want affiliation from the others. We want that everyone accept us. We want that everyone belongs us. Okay, so this after this need, the next need comes the esteem needs. So this means here we work to satisfy our esteem needs. So esteem needs, basically they are the needs which are related with the approval from the society, that the society approves them, the society needs them. So we can say that here the person works to gain the esteem needs. The next needs and the highest needs in the Maslow's hierarchy of needs is this self-actualization. So self-actualization here means when our all needs are satisfied and we are satisfied with our life. So most of the people, they do not reach this level. Why? Because they think that because the human beings have so many needs, once needs is fulfilled, the next comes. And if next fulfills, the next comes. So this means these needs are never ending. So this means we can say that very less people, they reach at this highest level that is given by the Maslow's. Next, please. So I think in the next slide, we have discussed about all these needs. So next is motivation, the importance. That is why motivation is important. Next, please. So why we say that the motivation is important? Look,
as we have discussed till now, that motivation is required for all our work. Whatever we do, we need motivation. We need motivation to do all our work. It directs activities towards the achievement of goal. So this means there are so many works, there are so many activities which we want to do, and which we want to do, we will do, and with the help of the motivation. So that's why it is important. Moreover, motivation controls and directs the human behavior. Next, it inculcates the spiritual and moral values in the minds of the young. So here, young, the students, of course. And the next one is, it gives happiness and it gives satisfaction to all the individuals. So these are the reasons that why we say the motivation is important. Next is, so now next is that what we can do for motivation. What we can do for motivation, the first one is think ahead. So this means when we say think ahead, this means we are talking about the planning. We are talking about the future, that what we can do in our future. What are the possibilities that which we can grab in our future? So this means when we say the think ahead, this means this is very much important for achieving the motivation. We think about the future, that what we can do and what are the possibilities and how those possibilities can be achieved. Next, we can think back. We can think back here means we all have our past. We as in the present age, we are running and running. We are running and running towards the future, that how the things will go on, what we will do. But we never think about the past. We have to see our past also, that what we have done, what were our experiences, how we can improve, what mistakes we have committed in the past, so that we can never do again in the future. So this is the right time where we can think, we can do. So this means, or I can say that we can become more productive in our future if we see our back, if we think about back. Next, think deep. So this means this is also which we can do for motivation, that we need to think deep. Here means we need to introspect. We need to introspect means that we have to see that what are our strong points and what are our limitations, what are our weak points, how we can improve ourselves, what type of plan we can make in our future, how we can do. So these things, if we think about these things, this means we are thinking deep for the motivation. Next one is think across. Next slide. Next, please. Think across. So this means when we are saying that think across, this means we have to think across. We need to brainstorm. We need to brainstorm. Why? Because we need to be helped by everyone, and we also always ready to help others. So that will help in bringing a positive change. If we help others, definitely the others will also help. And or I can say that if we do good, we never expect the other person will also good with you. So this can happen, that the other person may not be positive, but we have to do the positive things. And moreover, we are always ready to help others. It will gives us satisfaction. It gives us I can say that we feel so refreshed, we feel so good if we help others. Okay, so next is think growth. This means here, growth here means growth of ourselves also and growth of others also. So this means we have to think about our growth. We have to explore the various opportunities. We have to see that how we can do better, what we can do for the betterment. We can explore the Google also. In these days, when this workshop is going on,
So how you, this is helping you by knowing that how we can reduce the stress, how we can maintain our positive mental health, how we can sustain the physical development. So these are the things. So in that way, if this workshop is over, so we can see that there are so many courses which are available on the Google also. So there are so many courses also which we can do. Okay, so this means that we have to think of growth. Next, think of well-being. Here, well-being means that we should involve in the exercises. We should give priority to our mental health. In this time, in this crucial times, we are having the enough time. When we were busy, so we are not like used to for the exercises, but we should maintain a discipline in that we should sleep for the minimum 8 years. We have to sleep. We have to enjoy by watching the TV. We have to enjoy by watching social media. But we need to have some time for doing the exercises so that our mental health and our physical health, they can be maintained. We also have to see about our diet. That is, we should not eat too much. So it will be, it is not fruitful for the our health. So the last thing is, that is the think now. Generally, what we do, we do procrastinate. We think about, yes, we will do tomorrow. Tomorrow comes, then again we think that we will do tomorrow. So this means what we are doing. We are developing a habit of doing the things later. So this means when, if the things are pending, it will give the stress. And if we are stressed, we will not like the surroundings. We will not like to talk others. So this means we have to think now if we really want to have the motivation. So next, please. Yes. How to manage your mental health and well-being during this COVID-19 outbreak. So these are the things. This means how, basically these are the things, these are the some points which I have written. That is, the first one is manage your expectations. Look, when I'm saying manage our expectations, your expectations, this means our expectations also we have to see, and the other expectations we also see. So when we talk about our expectations, it means we have to set our daily goals. Look, we can think about that there is some work which I need to do today only, or this is the work which I need to do tomorrow. So this means if we set small goals, we can easily achieve. But if we expect that like when we think about the long-term goals, we always remain stressed. So this means we have to set the small goals and which can be, which we will easily fulfill. So this will help in maintaining the mental health. Then the next one is proactively manage your stress threshold. Here it means that we have to effectively manage our stress. How we can effectively manage our stress? By having the sound sleep, by having the good eating habits, by ignoring the uncertain things which are not important. We can leave the thinking which is not fruitful. So if we do like this, if we do regular exercises, definitely it will help in managing the stressful. The next one is be compassionate with yourself and with others. So this means we cannot control right now. We cannot control right now here means these are the challenging times. And in these situations, we can't control any situation. So this means we have to be very soft in speaking. We have to understand the other feelings also, so that it will not give the stress to us also and to the others also. Next is
maintain connections by scheduling virtual get-togethers with friends. Maintain connections. So when we say maintain connections, we can say it we can do by scheduling the virtual get-togethers. Virtual get-togethers here means we can video calls, we can take help of the Zoom, we can call each other, we can have the talks with our family members, we can have the talks with the friends. So this means if we want to maintain the connections, so this means we have to be make connections virtually, because in this time we can't meet face to face. It is not possible to have the face to face interactions. And the last thing is that is manage uncertainty by staying in the present. Here it means that we have to manage this uncertainty. Uncertainty here means that we are living in the homes. We are not able to go out. So we need to have the mindfulness. In yesterday's sessions also, the speaker was telling about that we need to have the mindfulness. Mindfulness, one picture she has shown that there are so many things in one mind that our mind is full. But the in the next picture, it was shown that the mind is having the few things. So if we are having the few things, we will be comfortable. We are not stressed. So this means we have to manage the uncertainty by staying in the present. We need not to think about the future. Next, please. Next is about the productive things which we can do, how we can engage ourselves. Next. Yes, the first thing is that we have to be productive if we do yoga, if we detox, then we say that this we can able to improve our strength. It can improve our flexibility also. It helps in building the immunity also. If we say that meditation and pranayam, they basically these things, they relax our souls. So this means a lot of energy we gain by doing the yoga. Next productive thing which we can do is grow plants at home. So this means in this time, the COVID time, COVID-19 pandemic time, we can grow plants in our garden. If we are not having the gardens, so we can grow the plants in the pots. So we can grow the plants like tulsi, we can grow like the plants like neem, we can grow like peepal saplings, and these basically these all are your these acts as a medicine also. So yes, now I am able to see the slide. So basically these are the plants which prevent from the diseases also. Next is spend time with family. Next, please. Spend time with family. Here means in these times, we can easily spend our time with our family members, our loved ones, our friends, our relatives. This will help us in making the sound relations with them. Next slide, it's start painting. Am I audible? Yes, ma'am. Am I audible? Yes, ma'am. Yes, ma'am. You are audible. Okay, so Banipit, next slide, please. Ma'am, I've already shown the next. Okay, next slide is related with the start painting. Okay, but I think I am not able to see the slides. Yes, ma'am. Now the network is, I think. So next thing which we can do is we can start the painting. Like if we do painting, we will. Yes, so it will be relaxing. We will feel so fresh by painting. Next, create a collage. Next slide. Create a collage. So in these times,
we can easily click the pics, we can easily make the collage. We are having the old pics also, we can click new pics also, and we can make a collage. This will refresh ourselves. So in this way, we can be motivated. Next, we can watch movies. We can watch TV serials. Like these days, the Ramayana and Mahabharata, that is available on the DD News. The government has taken this initiative that the people are staying at home and they can see the serials, Ramayana and Mahabharata, and there are so many serials which comes on the TV, which by watching those serials, we feel so fresh. Next slide is lose yourself in good books. So here it means that there are some books which are available. We can, if you are having those books at home, you can study those books. And if you are not having those books, so you can easily read from the Google. So this will help in coming out from your laziness, and you also enjoy. Next is the learn language. This is the another thing which we can say, that we can learn some language also. So many languages are available on the Google. If we have to pass our time, if we are having the enough time, so we can learn any language, we can do any course. Next is by playing the old games. Like these days, every family member is playing the cards, every family member is playing the Ludos. So basically, these are the things which creates fun, and we are available. We are we used to play these games. If we play these games with our family members, we really feel so fresh. Next is read about the future goals. Next slide, I'm not able to see. Okay, I'm going with my PPT. So the next one is the read about future goals. Here you see in this picture that one by one, the person is stepping ahead. So this means we can think, we can sit and we can think about that what we have to achieve in our future. What are our targets? What we have to do in our future? Next is by clicking photographs. And another thing which we can do is that we can click the photographs. I'm not saying that every person is a photographer, but this little moments of clicking the pics, it gives you a lot of smiles. We can do like this also. Next, please. Learn to cook. So in this time, we see that in social media also, a lot of people, they have started cooking in the kitchen. So by taking the help of the YouTubes, which are available on the Google, so they watch those videos and they learn that what the things have to be cooked and how the things have to be cooked. Next is study ahead. Study ahead here means that you can explore that what are the opportunities which are available in the future. Next, learn new language, that I think we have already discussed about, that there are so many languages which are available. So according to your interest, you can learn some language also. And the last one is the pick up of any hobby. So here means there are so many things we have already discussed, that we are having so many options, like photography we are having, we can click the photographs also, we can learn to cook. So this means there are so many things which are available and we can easily pick any thing from those. So basically, these all are the things which we can say that these things are required to motivate ourselves also. We can also be motivated by doing these things, and the others also, they can be motivated. Next, please. Next is, I think it's, I have one quote in the end, that is,
keep going, everything you need will come to you at the perfect time. So this means we should not think so many things altogether. We should not think that if this thing is available at this time, then only we can succeed. All the things will be completed, all the things we will achieve, but at a proper time. Okay, so this is the thing. And in the last, I want to say that when life gives you 100 reasons to break down and cry, show life can have 1,000,000 reasons to smile and laugh. Stay strong, be positive at this time. Thank you so much. So now, thank you. Now you can ask. Thank you, ma'am. Thank you very much for enlightening us with your words of wisdom. Now we would be having a small session of question and answer as we are very short of time. So shall we start, ma'am? Your voice is not audible, ma'am. Yes, Asta. Your voice was not audible. Am I audible now, ma'am? Yes, Asta, speak. Okay, so the question is that if one person is motivated at the present moment. Yes, you are audible. So if one person is motivated at the present moment, but sometimes that motivation vanishes in few days. So in that case, how to sustain? You started with that one person is motivated at right now. Yes, ma'am. But sometimes that motivation vanishes away with time. So, ma'am, in that case, how to sustain motivation and be motivated? Yes, Asa. Look, this is a very good question that you have asked, or maybe by this question is asked by the other person. Sometimes we also feel like that today, suppose today I want to do, I have think that I have to do this, I have to achieve this in 5 days. So basically I am highly motivated at present time and I start doing that work. But suddenly after some time, sometimes it happens that we are little slow in our speed and we think that no, it's not ki hum 5 days mein hi karenge. But still we have to be motivated that if we are not able to complete in 5 days, so at least we can do in 6 days. So this is basically required that we have, what we need is that we have to be very in fresh mood. If we are stressed, previous session also it was discussed that if we are in stress, we can't do anything. So this means when we want to do and we want to sustain our motivation in doing the things, the first thing is that we should be stress free. If we are having the stress, then naturally it will hamper the motivation. So this means we have to be little stress free for doing the things. Thank in you that way much. We can sustain the motivation. Okay, and thank by you very doing much. All these things which we discussed in the today's session. Yes. Thank you very much. Yes. Asta, thank you very much, Anjali. We will take more questions at the end. Hello. Yes, sir, you are audible, sir. दोस्तों आज हमारे लिए बड़ी खुशी का मौका है कि वी हैव वन मोर एक्सपर्ट विद अस. द टू सेशंस हैव डन वेरी नाइसली टेकन बाय आवर कलीग्स. सो टुडे वी हैव विद अस डॉक्टर संगीत शर्मा. संगीत इमोशनल वेलबींग के एक्सपर्ट हैं, फ्रीलांसर हैं और इनका काम भी बहुत इस फील्ड में काफ़ी इन्होंने वर्कशॉप भी कराई हैं. संगीत पिछले बहुत सालों से इमोशनल वेलबींग के ऊपर काफ़ी काम कर रहे हैं. इनकी रिसेंटली एक किताब जो है उसका मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूं. संगीत हमारे से जुड़ चुके हैं. संगीत ने रंगरेज
ब्रेन बाथ जैसी किताबें लिखी हैं, ये मेमोरी ट्रेनिंग इमोशनल वेलबींग के वेलनेस के एक्सपर्ट हैं। तो मुझे लगता है कि आज अगर हम 10 मिनट 15 मिनट के लिए संगीत से भी कुछ इमोशनल वेलनेस और इमोशनल वेलबींग के टिप्स ले लें तो बहुत अच्छा होगा। और मैं इन्हीं शब्दों के साथ डॉक्टर संगीत का स्वागत करता हूँ। डॉक्टर संगीत, ओवर टू यू। थैंक यू सर, आपको प्रणाम करके सर शुरू करता हूँ ये सेशन। जैसा कि कम टाइम अपने पास है तो मैं आपको माइंड मैजिक के बारे में कुछ बताने की कोशिश करूंगा, और जितने भी आप लोग जुड़े हैं सबको मेरा नमस्कार। और मैं उम्मीद करता हूँ कि 10 15 20 मिनट में हम इस दिमाग के बारे में कुछ ऐसी बातें जान पाएंगे जो बड़ी ही मजेदार है। तो सबसे पहले मैं शुरू करता हूँ कि छोटी सी रिसर्च आजकल दिमाग के मामले में चली हुई है। 1920 के बाद एक नया शब्द आया है माइंड न्यूरोसाइंसेस में, उसका नाम है न्यूरोप्लास्टिसिटी। तो न्यूरोप्लास्टिसिटी क्या है? जब हम पैदा होते हैं ना, तो 18th सेंचुरी से पहले मानते थे कि हमारे जो न्यूरॉन्स बनते हैं, 80-100 बिलियंस न्यूरॉन्स रहते हैं अपने ब्रेन के अंदर, कि ये कंटिन्यूटी में एक टाइम के बाद ग्रो करते हैं और उसके बाद धीरे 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 ये डिक्रीज होना शुरू हो जाते हैं। या आप कहिए कि ये माना जाता था कि जैसे कहावत भी थी कि किसी भी पुराने इंसान को नए कर्तव्य नहीं सिखा सकते, लेकिन 1920 के बाद इसमें इतना काम हुआ है कि अब पता लगा है कि हमारा जो न्यूरल कनेक्शन है, जिसे हम बोलते हैं न्यूरल नेटवर्क, वो क्या होता है? दो न्यूरॉन्स का एक साथ मिलना। वो कब मिलते हैं, कैसे मिलते हैं और कैसे हम उसे एक्टिवेट कर सकते हैं, ये मैं आपको अगले 10-15 मिनट में बताने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले तो हम जानते हैं कि हमारे पास जन्म के समय अगर एक स्वस्थ आदमी है तो एवरेज 80-100 बिलियन न्यूरॉन्स होते हैं। तो इतना बड़ा नेटवर्क है इसका, और वो आगे थाउजेंड ऑफ कनेक्शन के साथ जुड़े रहते हैं। एक न्यूरॉन न्यूरल कनेक्शन अलग अलग न्यूरल कनेक्शन के साथ जुड़ा रहता है। सिंपल भाषा में समझे तो ये हमारे दिमाग का पाथवे है। जैसे मैं कुछ कर रहा हूँ, जैसे मैं कुछ सोच रहा हूँ, जैसे मैं कोई एक्शन करता हूँ, तो एक पर्टिकुलर एक न्यूरल पाथवे एक्टिवेट हो जाता है मेरे दिमाग में। तो इसीलिए एक टाइम के बाद एक काम हम ऑटोमेटिक मोड पर करने लगते हैं। लेकिन ये सच और सही और गलत कैसे होता है कि मान लीजिए एक रूल है न्यूरोप्लास्टिसिटी में कि अगर दो न्यूरॉन्स, दो कनेक्शन बार बार एक साथ मिलाए जा रहे हैं तो वो एक पक्का एक ऐसा बॉन्ड बना लेते हैं, पक्का न्यूरल कनेक्शन बना लेते हैं। आप इसे इस तरह समझिए कि एक ग्रीन गार्डन है, उसके बीच में से अगर मैं निकलूंगा कोई फर्क नहीं पड़ेगा उसमें ग्रीनरी है, तो अगर उसके बीच में से डेली 10-12 लोग निकलने शुरू हो जाएंगे तो हल्की सी एक पगडंडी बनेगी जो विजिबल रहती है कई बार हमें। तो अगर उसपे से 1000 लोग निकलना शुरू करें तो पगडंडी कन्वर्ट हो जाएगी एक रास्ते में। अगर उसपे से 1000 लोगों के साथ साथ कोई गाड़ी निकलनी शुरू हो जाए, साथ में कोई साइकिल, कोई मोटरसाइकिल निकलनी शुरू हो जाए, तो उसके बाद वो एक छोटा सा रोड बन जाएगा और हो सकता है एक टाइम बाद लोग उसे एक पैरेलल रोड मान ले और उसी पे चलना शुरू कर दे, यानी वो हाईवे बन जाए। यही सेम हमारे बिहेवियर के साथ होता है। जब हम पहली बार कोई बिहेवियर करते हैं तो हमारा माइंड एक ऐसी ही पगडंडी बनाता है जो हल्की सी विजिबल होती है। इसीलिए कोई भी काम पहली बार करते हुए हमें उसको एफर्ट के साथ करना पड़ता है, कॉन्शियस एफर्ट डालने पड़ते हैं, बार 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 रिपीटेशन इसकी की है। न्यूरल कनेक्शन बनाने के लिए रिपीट किया जाता है चीजों को। तो जितना आप रिपीट करेंगे इंसेंटिव इन उसमें अपने आप को बिल्कुल इंटेंस कर देंगे उसमें, उसके बाद क्या बनेगी, वो पगडंडी बन जाएगी, हल्की सी रोड, धीरे धीरे बड़ी रोड और धीरे धीरे वो हाईवे। फोर स्टेजेस होती है इसकी। तो अब आपको मैं कुछ रियल टास्क से जोड़ता हूं। जब हमने ड्राइविंग करनी शुरू की थी, अगर आप में से ड्राइव करते हैं, तो शुरुआत में हमने बड़ा कॉन्शियस एफर्ट किया था, यानी वो पगडंडी बन रही थी उस टाइम उस न्यूरल कनेक्शन की। एक पर्टिकुलर एक न्यूरल कनेक्शन बनता है हर बिहेवियर पे भी बनता है, फिजिकल और मेंटल हमारे सोचने से भी बनता है। तो जैसे हमने उस ड्राइविंग को रिपीटेशन पे किया, तो एक दिन वो हाईवे बन गया वो न्यूरल कनेक्शन का, और अब हम एफर्टलेस होके ड्राइविंग करते हैं। इवन हम सोचते रहते हैं, म्यूजिक सुनते रहते हैं, बात करते रहते हैं, चैटिंग भी कर लेते हैं, लेकिन ड्राइविंग हमारी चल रही है। सेम चीज अप्लाई होती है हमारी नई लैंग्वेज सीखने में। अगर आप पहली बार सीखते हैं तो वो न्यूरल नेटवर्क उस लैंग्वेज का हल्का सा बनता है, बिल्कुल जैसे पगडंडी बनी है उस पार्क के बीच में। धीरे धीरे उस पर आप चलते हो, यानी बार बार वो लैंग्वेज बोलते हो या कोई शब्द एक पर्टिकुलर बोलते हो, तो धीरे धीरे वो पगडंडी कन्वर्ट होती है छोटे से रास्ते में, धीरे धीरे वो कन्वर्ट होता है एक रोड में, और धीरे धीरे वो बन जाता है हाईवे। जब हाईवे बनता है, ये एक ऐसी स्टेज है जहां पे अनकॉन्शियसली हम बिना सोचे उसी काम को करते हैं। ये सोचने के मामले में भी ठीक है और ये हमारे बिहेवियर के मामले में भी यही बात अप्लाई होती है। अब इसमें मजेदार बात क्या है कि हम इस कनेक्शन को
ध्यान से सुनना ये बात, बिल्कुल ध्यान से। और बढ़िया बात ये है इसमें, ये कनेक्शन हम किसी भी एज में बना सकते हैं। ये थ्योरी पुरानी हो गई कि 25 पहले बताते थे कि 26 तक आदमी को अकल आती है, यानी वो नई चीजें सीखता है, लेकिन नहीं, न्यूरोप्लास्टिसिटी बोलती है किसी भी एज में कोई भी नया बिहेवियर आप सीख सकते हैं। आपको कुछ प्रिंसिपल फॉलो करने पड़ेंगे, जो मैं आपको बताऊंगा वो प्रिंसिपल कौन से हैं। तो यहां तक आपको समझ में आया कि जो भी बिहेवियर हम करते हैं, हमारा एक न्यूरल कनेक्शन बनता है दिमाग में, एक रास्ता बनता है। जितना रिपीटेशन पे करते हैं उतना ही वो रास्ता मजबूत होता है। इसीलिए कितना भी मुश्किल काम अगर आप रिपीट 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 करते हो, जैसे कहते हैं कि पत्थर पर अगर रस्सी भी चलती है तो निशान बनाती है, सेम वही आपका न्यूरल नेटवर्क बनता है। अब इसमें मजेदार बात क्या है जो हमें सोचनी चाहिए, ये न्यूरल नेटवर्क तब बड़े अच्छे से बनते हैं, तब अच्छे से साथ में वायर होते हैं, अगर हम कोई काम हैप्पी स्टेट में करते हैं, कोई काम अगर हम पैशन के साथ करते हैं, कोई काम अगर हम खुश होके करते हैं। इसीलिए आपको एक मूवी जिसमें आपका इंटरेस्ट आ गया, जिस एक गाना जिसमें आपको इंटरेस्ट आ गया, जिसमें आपको कुछ मजा आ गया, एंटरटेनमेंट हो गया, हैप्पी स्टेट आई दिमाग की, वो न्यूरल कनेक्शन बहुत जल्दी बनेगा। यानी वो मूवी याद करनी बड़ी इजी है जो मुझे अच्छी लगी, वो गाना याद करना बड़ा इजी है जो मुझे अच्छा लगा, वो इवेंट याद करना बड़ा इजी है जो मेरे दिल के करीब था, हाँ यार वो मुझे एक दिन याद है अपनी लाइफ का, वो कपड़ा, वो रंग, उस इंसान का नाम, उस इंसान की बातें, उस इंसान के साथ जुड़ी यादें हमें ज्यादा लंबे टाइम तक याद रहती है, जो हमारे साथ कुछ हैप्पी स्टेट के टाइम पर बनी है। हालांकि ये एक पेन स्टेट के साथ भी होता है, लेकिन हम उसे आज कवर नहीं करेंगे, लिमिटेड टाइम है तो हम आज हैप्पी स्टेट पे ही रखते हैं अपनी बात को। तो इसका एक की मंत्र क्या बनता है, बिल्कुल, कि अगर आपको कोई भी चीज सीखनी है, माइंड मैजिक क्या है, उस टाइम पर हैप्पी स्टेट गेन कर लीजिए, उस टाइम पर अपने आप को उस काम में पूरी तरह से एसोसिएट कर दीजिए, उस काम को और अपने आप को एक कर दीजिए, तो आप देखना वो न्यूरल कनेक्शन जो बनेगा, वो न्यूरल कनेक्शन बड़ा अच्छा बनेगा और वो बिहेवियर आपका ऑटोमेटिक मोड पर आ जाएगा। अब ऐसे कितने बिहेवियर है जो हमारे ऑटोमेटिक मोड पर आ रखे हैं, मैं कुछ आपको एग्जांपल देता हूं, दो चार। जैसे सुबह बिस्तर से उठना, बिना सोचे हम एक एफर्टलेसली एक तरीके से उठते हैं, हमारा नहाने का तरीका एफर्टलेसली एक तरीका है, ब्रश करने का एक ही हाथ से एक ही तरह टूथपेस्ट लगा के हम ब्रश करते हैं, जूते पहनने का तरीका एक ही तरीके से, गाड़ी चलाने का तरीका, बैठने का, इवन बॉडी लैंग्वेज, अब जो हमारे साथ डेली रहते बता देते दूर से, अरे वो बैठा है, मुझे पता है वो कैसे खड़ा होता है, कैसे बैठता है, ये सारे बिहेवियर बने हुए हैं। अब सवाल है क्या इनको चेंज किया जा सकता है, बिल्कुल, कब, किसी भी एज में। क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले रिपीटेशन इज द की, जितना रिपीट करेंगे इसको, जितना रिपीट करेंगे बिहेवियर को, और किसके साथ, हैप्पी स्टेट के साथ। यानी अगर आप देखिए, अगर आप किसी क्लास में बोर होकर बैठे हैं, उदास होकर बैठे हैं, सामने वाले ने कितना भी अच्छा पढ़ा दिया आपको कम पता लगेगा क्या हुआ है, लेकिन अगर आप खुश होकर बैठे हैं, हैप्पी स्टेट में बैठे हैं, तो आपको काफी चीजें जल्दी समझ में आएगी। अब दो चीज इसमें आपको करनी है, मैं आपको कुछ एक्सरसाइज शेयर करूंगा क्योंकि टाइम लिमिट अपने पास है, तो सबसे पहले कुछ फिजिकल एक्सरसाइज, कुछ मेंटल एक्सरसाइज। उससे पहले मैं आपको एक इंसिडेंट शेयर करता हूं जिससे आपका बिलीफ इस बारे में और मजबूत होगा। आप जाकर, मैं जो भी बोलूं आप यूट्यूब पर, गूगल पर सर्च कर सकते हैं। टाइम्स नाउ अचीवर्स के इंटरव्यू में सचिन तेंदुलकर, भारतीय बल्लेबाज, उनका अभी थोड़े दिन पहले इंग्लैंड में इंटरव्यू था, तो उनसे पूछा गया 2011 का वर्ल्ड कप आपका बहुत अच्छा गया, मैन ऑफ द 2003 का मैन ऑफ द सीरीज थे, ऐसा क्या था उसमें जो आपको इतनी बढ़िया बैटिंग करने की मोटिवेशन मिली, आपने कितनी प्रैक्टिस की, तो उसने बोला कि सही बताऊं सिर्फ 2 या 3 मैच में। तो वो पूछता है ऐसा क्यों, आपके बारे में माना जाता है आप तो बहुत अच्छी प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन ऐसा क्यों कि आपने 2 या 3 बार प्रैक्टिस की, तो उसने बोला कि मैं सिर्फ विजुलाइज करता था चीज, बैठ के विजुअल एक्सरसाइज करता था कि अगर ऐसे गेंद आएगी तो मैं ऐसे मारूंगा, और जब तक मुझे वो विजुअल एक्सरसाइज में मेरे गेंद और बैट की आवाज, जो एक साउंड आता है, वो सही सुनता था क्लियर, तो मैं कोई फिजिकल उसके बारे में नेट प्रैक्टिस मैं नहीं करता था। लेकिन अगर किसी दिन वो साउंड मिस था, कुछ डिस्टर्ब हो रहा था बीच में, उस दिन जाकर मैं दोबारा उस साउंड को गेन करने के लिए दोबारा जाकर नेट प्रैक्टिस करता था। यानी ये इक्वल काम करता है, सोचने से भी, बिहेवियर से भी। अब सचिन के मामले में क्या था, उसने इतना न्यूरल नेटवर्क बना रखा है क्रिकेट का अपने दिमाग में, बार बार रिपीटेशन रिपीटेशन रिपीटेशन, एंटरटेनमेंट उसे अच्छा लगता है, पैशनेट है उसको लेकर, तो उसने इतना बढ़िया बना रखा है कि वो जस्ट सोचते सोचते भी क्या करता है, अपनी चीजों को वो उस पर रिपीट मोड पर लगा देता है। अब आपको क्या करना है, न्यूरल नेटवर्क अगर जितने ज्यादा आपके ब्रेन में बनेंगे, जितने ज्यादा नए सर्किट बनेंगे, उतने ही ज्यादा आप क्रिएटिव बनोगे, उतने ही ज्यादा आप ओपन माइंडेड बनोगे, उतने ही ज्यादा आपकी जो दिमाग की, एक कहते हैं ना, आउट ऑफ द बॉक्स खुलेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, कुछ फिजिकल एक्सरसाइज आपके साथ शेयर करता हूं। आपको कभी भी जब आपको लगे ठीक है
सेफ्टी का ध्यान रखते हुए एक्सरसाइज करनी है। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, ये आज कल में ही आजमा के देख सकते हैं, जो जिस हाथ से आप ब्रश करते हैं उस हाथ से नहीं, दूसरे हाथ से ब्रश करना जाके, एक बार दूसरे हाथ से पेस्ट लगाना। आप उससे क्या करोगे, जो आपका न्यूरल कनेक्शन बना हुआ है उसके अपोजिट पैरलर कुछ न्यूरॉन्स को एक्टिवेट कर दोगे और सर्किट आपके ब्रेन में जाएगा, जिससे क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी आपके ब्रेन में आएगी। और अब आप बोलोगे कि इसका मुझे फायदा क्या मिलेगा, इसका फायदा ये मिलेगा कि हमारे ब्रेन को मैसेज आएगा, हमारे माइंड को मैसेज आएगा कि ये इंसान चेंज के लिए, एडॉप्ट करने के लिए प्रिपेयर है, क्योंकि हम आदतों के गुलाम है ना, एक चीज को हम छोड़ नहीं पाते। तो आप छोटी सी चीज से शुरुआत कीजिए, अपने हाथ से ब्रश चेंज करना बड़ा टास्क नहीं है, लेकिन ये छोटा सा टास्क आपको एक नई एनर्जी देगा। और जितना भी आप अपने ब्रेन में इन नई चीजों को चलाएंगे, पहला मैंने बताया कि आपको क्या करना है, राइट हैंडेड है तो लेफ्ट से कीजिए, लेफ्ट में लगाइए, लेफ्ट हैंड से सारे काम कीजिए। दूसरा टास्क आपको क्या करना है, जिस हाथ से आप लिखते हैं एक दिन के लिए, पूरा दिन, अगर आपको एग्जाम नहीं दे रहे, डिस्क्लेमर मुझे देने की जरूरत नहीं है, आप सभी समझदार लोग हैं, पूरा दिन दूसरे हाथ से लिखिए, साइन दूसरे हाथ से कीजिए। अब आप क्या कर रहे हैं, उस जो हाईवे बना हुआ है इस राइट हैंड का, उसके पैरेलल दूसरा एक न्यूरल पाथवे क्रिएट कर रहे हैं, न्यूरल नए जो न्यूरॉन्स हमारे काम ना होने की वजह से। इसका क्या लॉजिक है, अगर आप किसी मसल को यूज नहीं करते उसकी स्ट्रेंथ कमजोर होती है, सेम हमारा माइंड है, हम इसके न्यूरल पाथवे को यूज नहीं करते तो धीरे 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 वो डिसअपीयर हो जाते हैं, वो उसके ऊपर घास उगाती है, चलाने के लिए उसको दोबारा एक नया बिहेवियर हमें उसको देना पड़ता है। तो आपको क्या करना है, दो न्यूरल कनेक्शन को बनाने के लिए नए नए तीन चार बिहेवियर, लेफ्ट हैंड से लिखना, लेफ्ट हैंड से, या लेफ्ट, मैं अपने लिए बोल रहा हूं, मैं राइट हैंडेड हूं तो जो लेफ्ट हैंडेड है वो राइट से करेगा, ये दो काम करने हैं, लिखना है। तीसरा काम आपको क्या करना है, एक दिन सेफ्टी के साथ, इसमें मैं आपको बड़े सावधानी से करने के लिए बोलूंगा ये वाली एक्सरसाइज, सेफ्टी के साथ अपने कमरे में, जब आपको पता है कि कुछ भी सामान इधर उधर टूटने फूटने का नहीं है, आंख बंद करके 15 मिनट तक अपने कमरे की वो चीजें जो आपको पता है ऑलरेडी कहाँ रखी है उन्हें ढूंढने की कोशिश कीजिए। इससे क्या होगा, आपकी जो विजुअल सेंस है ना, सबसे ज्यादा हम परसेप्शन यहाँ से ले रहे हैं, अगर आपने इसको ब्लॉक कर दिया तो बाय डिफॉल्ट आपकी दूसरी सेंसेस क्या होगी, एक्टिवेट हो जाएगी, टच सेंस सबसे ज्यादा एक्टिवेट हो जाएगी, ठीक है। तो इससे क्या होगा, न्यूरल कनेक्शन आपके ब्रेन में क्रिएट होने शुरू हो जाएंगे। और इसमें मजे की बात क्या होगी, ये तो मैंने आपको बताई फिजिकल एक्सरसाइज जो आप फिजिकली कर सकते हैं, बिहेवियर कर सकते हैं, बट अगर आपको लगता है कि नहीं मैं भी सोच के करना चाहता हूं, तो आपको क्या करना है, आपको तीन चीजों पर ध्यान रखना है, क्या सोचते हैं, क्या बोलते हैं और क्या करते हैं। जैसे बोलते हैं मनसा वाचा कर्मणा, आपके मन में क्या है, आप क्या सोच रहे हैं, उससे भी एक न्यूरल पाथवे क्रिएट होता है। आपने कुछ ऐसे लोग अपने आसपास देखे होंगे जिसमें ये आपको दिखता है कि यार ये बट एक सिचुएशन आई नहीं, ये नेगेटिव सोचने लगता है। कुछ ऐसे भी होंगे यार कुछ भी सिचुएशन आए ये हमेशा पॉजिटिव सोचता है, क्योंकि उन्होंने इतनी बार सोचा है कि वो न्यूरल कनेक्शन बन चुका है, हाईवे बन चुका है, अब ना चाहते हुए भी वो उसी को सोचना शुरू करेंगे। इसीलिए हम आदतों के गुलाम कहे जाते हैं, और आदतें चेंज की जा सकती है माय डियर फ्रेंड्स, किसके जरिए, सिर्फ न्यूरल पाथवे चेंज करने के जरिए। आपको क्या करना है, अपनी आदतें, अपने बिलीफ, अपने बिहेवियर, अपने सोचने का तरीका, सब पर एक बार सवाल लगाइए, क्या ये मुझे लाइफ में किसी तरह की कोई प्रोडक्टिविटी के लिए हेल्प कर रही है आदत, नहीं तो उसके पैरेलल आदत पे लाइए। और मेरी बात याद रखना, आप न्यूरोप्लास्टिसिटी के बारे में कभी सर आशीर्वाद देंगे, दोबारा मिलेंगे तो डिटेल बात करेंगे। ये एक ऐसी मजेदार टेक्निक है कि कभी भी किसी भी एज में आप नई आदत, नई बिहेवियर, नई अपनी सोच के न्यूरल कनेक्शन बना सकते हैं। तो आपको सोचना क्या है, सोचने के तीन स्टेप है। हम जहां पर गलती करते हैं वो क्या करते हैं, हम सिर्फ सोचते हैं, उसका असर होता है, स्टडी बताती है 12-15%, 12-15% असर होता है अगर आप अच्छा सोचते हैं। लेकिन ज्यादा असर किसका होता है, अगर आप विजुलाइज करते हैं। अब आप पूछेंगे इमेजिनेशन और विजुलाइज में क्या फर्क है, इमेजिनेशन में हमने जस्ट सोचा कि मुझे एक वर्कशॉप देनी है, दैट्स इट। विजुलाइज में मैंने वो वर्कशॉप दी, अपने दिमाग में वो मूवी रन की विद ऑडियो विजुअल एंड फीलिंग, यानी आपको वो सारी चीजें जो आप करने वाले हो लाइफ में, मान लीजिए मुझे वर्कशॉप करनी थी, मुझे 5-10 मिनट का टाइम मिला, तो मैंने विजुलाइज किया कि मैं इस वर्कशॉप को कैसे करूंगा। एक तो देखना, इमेजिनेशन, सिर्फ देख लिया इवेंट को, उसे जीना, कहते हैं ना कि मैंने पहले ही जी लिया अपनी सफलता,
मुझे पहले से पता था ये होना है मेरी लाइफ में. क्यों? क्योंकि मैंने उसका न्यूरल कनेक्शन इतना स्ट्रॉन्ग बना रखा था. रिपीटेशन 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 किसके साथ? ऑडियो ऑडियो डालिए, वीडियो विजुअल्स डालिए और फीलिंग डालिए. यानी कैसे, एक सिंपल एग्जांपल देता हूं आपका. मान लीजिए मैं चाहता हूं कि 2022 में मैं किसी एक खास पोस्ट पर जाऊं, तो मुझे पहले तो एक इमेजिनेशन क्या मैंने देख लिया, हाँ मैं एक प्रोफेसर बनना चाहता हूँ. इमेजिनेशन असर करेगी 12 से 15%. दूसरा क्या, विजुलाइजेशन, कहां पर जाना चाहता हूं. मान लीजिए आईपी में, आईपी के किस कॉलेज में, किस डिपार्टमेंट में, उसमें, तो मैं जाना शुरू करूं, उसमें पढ़ाना शुरू करूं, अपनी इमेजिनेशन में विजुलाइज करूं चीजों को. और उसमें क्या डालूं, मैं ऑडियो डालूं, कैसे पढ़ाऊंगा, मेरे पढ़ाने पे क्या रिस्पॉन्स आएगा, क्लैपिंग होगी, लोग क्या बोलेंगे, ये ऑडियो डाली आपने. तीसरा, अगर ऐसा हो रहा है तो फीलिंग क्या आएगी मुझे, किस तरह की फीलिंग मैं जनरेट करूंगा उस टाइम पे. तो ये तीनों चीजें जब आप डालेंगे तो आप क्या क्रिएट कर रहे हैं, एक न्यूरल नेटवर्क. जैसे ही वो इवेंट आपकी लाइफ में आएगा, बाय डिफॉल्ट आपने हाईवे बना रखा है, तो बिहेवियर आपका वही होगा जो आपने यहाँ पर दिया है. तो ये आपको करना है. और डरना बिल्कुल नहीं है. रिपीटेशन करने में कई बार हमें लगता है कि मुझे विजुअल नहीं दिख रहे, कोई बात नहीं, हर चीज हम क्या करते हैं, प्रैक्टिस से सीखते हैं, रिपीटेशन इसकी की है. और दूसरी बात, एक छोटे सी आपको मजेदार एक हंसी मजाक का भी है, और बड़ा ही ये न्यूरोप्लास्टिसिटी का एक बढ़िया कीवर्ड आपको बता देगा. इसके साथ मैं अपना समय ज्यादा हो गया, तो मैं आपको वो अपनी ये टेक्निक के बारे में एक लास्ट मैसेज दूंगा. तो एक बार क्या था कि एक बच्चा, एक लड़का ट्रेन में यात्रा कर रहा था, सामने एक बुजुर्ग बैठे थे. तो थोड़ी देर दूर चले तो उस लड़के ने क्या किया, अपने बैग से रोटी निकाली खाने के लिए, रोटी निकाली और उसने ऐसे इमेजिन किया कि जैसे सब्जी है, सब्जी थी नहीं उसके पास, उसने ऐसे किया, खाना शुरू किया और साथ में वाह मजा आ गया. फिर अब वो सामने जो बैठे थे बुजुर्ग, वो बार बार देख रहे कि लड़के के पास रोटी तो है लेकिन सब्जी तो है नहीं, पर ये क्या ऐसा क्यों कर रहा है, सब्जी लगाने की एक्टिंग क्यों कर रहा है, सामने कुछ भी नहीं है. लेकिन वो बोले नहीं, लेकिन जो कंटिन्यूटी में वाह वाह करता रहा तो उनसे रुका नहीं गया. तो उससे बोलते हैं कि बेटा एक बात बताओ, मैं जहां तक देख रहा हूँ आपके पास रोटी है, आपके पास लगाने के लिए कुछ नहीं है, आप क्या सब्जी लगाने की ऐसी एक्टिंग क्यों कर रहे हो और साथ में वाओ भी बोल रहे हो, ये क्या है. तो लड़का बोलता है कि देखो अंकल, बात ऐसी है, मैं इमेजिन कर रहा हूँ कि मेरे पास दाल है, दाल, और मैं दाल के साथ रोटी खा रहा हूँ, तो मुझे वही टेस्ट आ रहा है जो दाल का आना था. तो वो अंकल बोलते हैं कि बेटा एक बात बता, अगर इमेजिन ही करना है तो दाल क्यों कर रहे हैं, मटर पनीर कर, शाही पनीर कर, अच्छी तो डिश कर. तो यहाँ पे दाल किसका सिंबल है, एवरेज चीजों का. कहने का मतलब क्या, अगर सोचना ही है, सोचने से हम रोक नहीं सकते अपने आप को, तो दाल के बारे में क्यों सोचना, यानी छोटी चीजों के बारे में क्यों सोचना, बड़ी चीजों के बारे में सोचना है, लाइफ में बड़ी अचीवमेंट के बारे में सोचना है. और आप उसे सोचना शुरू कीजिए, विजुलाइज करना शुरू कीजिए, और फिर आप चमत्कार देखिए, और फिर आप अपने चमत्कार शेयर भी कीजिए सर के साथ. थैंक यू वेरी मच सर, प्रणाम आपको, धन्यवाद आपने समय दिया. Thank you very much, Sangeet. My dear friends, आज मैंने थोड़ा सा इनक्रोच किया क्योंकि हमारा पहला सत्र बहुत जल्दी रहा और दूसरा भी सत्र हमारा बहुत अच्छे तरीके से समय पे हो गया. तो मैंने संगीत को 10 मिनट पहले फ़ोन करके ये रिक्वेस्ट करी कि संगीत, क्योंकि आपने वेलनेस के ऊपर कई ट्रेनिंग प्रोग्राम करवाए हैं और ये मिलने आए थे जब इनकी अंग्रेज और वेलनेस पर ब्रेन बात किताब आई थी, आप एक सत्र कराइए अपने विद्यार्थियों के लिए. तो मैंने इनका आग्रह स्वीकार किया था, बट दैट टाइम बट सडनली ये लॉकडाउन स्टार्ट हो गया और हम इस सत्र में करवा नहीं पाए. बहुत ही बढ़िया आपने ये टेक्निक बताई है, इस तरह से न्यूरोसाइंसेस को आपने इतनी सामान्य भाषा में, इतनी सांकेतिक भाषा को इतनी ज़्यादा आपने संपन्नशीलता के साथ और इतना हमारे लिए ईजिएस्ट फॉर्म में बताया कि हम किस तरह से अपने डेली जीवन में वो सब प्रैक्टिस करें और उन तरीकों को किस तरह से हम अपनी आदतों को बदलें, क्योंकि सबसे मुश्किल होता है इंसान के लिए अपनी आदतों में बदलाव लाना. अगर एक छोटी सी आदत अगर हमारे जीवन में चाय पीने की है तो हम उसे भी नहीं बदल सकते, क्योंकि किसी ने कहा है ओल्ड हैबिट्स डाई हार्ड. तो मैं, आपने जो कहा कि जो सोचिए बड़ा सोचिए, जीवन में लक्ष्य हमेशा बड़ा कीजिए, तो मुझे एक बहुत प्रसिद्ध शेर याद आ रहा है कि खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तदबीर से पहले, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तदबीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है. तो जब आपने ये बात कही तो मुझे एपीजे अब्दुल कलाम याद आए. एक मछुआरे के घर में रामेश्वरम में जन्म लेना, सारी जिंदगी उन्होंने जो है बहुत ही संघर्ष किया और देश के 13वें राष्ट्रपति बने और दुनिया ने
उनको देखा किस तरह से उनसे पहले वालों ने तो केवल ज्योग्राफी बनाई, उन्होंने इतिहास बनाया और पीपल्स प्रेसिडेंट बने, या चाहे आज हमारे वर्तमान प्रधानमंत्री क्यों ना हो, एक बहुत ही छोटी सी परिवार से निकल करके इतना बड़ा पद उन्होंने आज शोभित किया। तो मुझे लगता है कहीं पर भी आपके सामने आपकी बाधाएं आपके सामने जब आती हैं तो उन बाधाओं से जूझने का ईश्वर हमेशा से आपको आगे जाने का एक तरीका बताता है। जब भी कोई दरवाजा बंद होता है तो कहते हैं खिड़की जरूर खुल जाती है, और वो जो खिड़की है उस खिड़की को हमें हमेशा खोले रखना है। महात्मा गांधी भी कहते थे कि जब भी आपके घर में कोई भी, अगर पश्चिमी सभ्यता के विषय में उन्होंने लिखा बेसिक एजुकेशन किताब में, आई वॉन्ट टू ऑलवेज ओपन द विंडोज ऑफ माई होम बट ऑलवेज क्लोज टू माई डोर, मैं अपने घर की सभी दरवाजे बंद रखना चाहता हूँ लेकिन हमेशा अपने घर के खिड़कियों को खुले रखूंगा, क्योंकि जब खिड़कियों से ताजी हवा जाएगी, ताजी हवा आएगी, तभी मेरे अंदर के प्राण स्वस्थ रह पाएंगे। इसीलिए जब भी हम अगर अपने मन की खिड़कियों को खुले रखेंगे तो जो अच्छे विचार आएंगे वो हमारे को बाहर से ही सुनाई देंगे। इसलिए ऋग्वेद में कहा गया अनोभद्र कृत्व यंतु विश्वतः, व्हाट डज इट मीन, इट मीन्स लेट द नोबल थॉट कम फ्रॉम ऑल द साइड्स, कि ज्ञान जहां से भी मिले, सर्वे गुणम कंचनम, कि कंचन यानी सोने में सारे गुण होते हैं, और ज्ञान जहां से भी मिले जिस भी रूप में मिले वो ले लेना चाहिए। ज्ञान के लिए ही रैदास जो है दुनिया में इतने महान बन गए कि छोटा सा कार्य करते थे उसके बावजूद उनको दुनिया ने इतना सम्मान दिया। कबीर जी जुलाहे का काम करते थे और उन्होंने दुनिया को वो कह दिया जो आज तक कोई नहीं कह पाया, कि पोथी पढ़ पढ़ जगमुआ पंडित भया न कोई, और ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। तो आज हम बड़े भाग्यशाली हैं कि हमारे बीच में ऐसे व्यक्तित्व भी हैं जो हमें चराग रोशनी दे रहे हैं, जो हमें एनलाइटन कर रहे हैं। मैं कल एक बहुत अच्छी टॉक सुन रहा था मेंटल हेल्थ के ऊपर, संजय चुग हैं बहुत बड़े आज के डेट के मनोवैज्ञानिक, वो कुछ टिप्स दे रहे थे। तो उन्होंने एक बहुत अच्छी लाइन बोली कि मैं भी रुका हूँ वहीं तू भी रुका है जहाँ, मैं भी रुका हूँ वहीं तू भी रुका है जहाँ, सारी दुनिया का हाल एक जैसा है, कोई कैद में महसूस कर रहा है, कोई इन लम्हों को आज जी रहा है। दोबारा सुनिएगा, मैं भी रुका हूँ वहीं तू भी रुका है जहाँ, सारी दुनिया का हाल एक जैसा है, कोई कैद में महसूस कर रहा है, कोई इन लम्हों में आज जी रहा है, इन खूबसूरत पलों में अपने को पिरो रहा है। साथियों, ये लम्हे पिरोने का वक्त है, ये परेशान होने का वक्त नहीं है, ये अपने अंदर जाने का वक्त है, ये बाहरी दुनिया से निकल कर अंदर जाने का वक्त है, इन लम्हों को संजोने का वक्त है, क्योंकि ये समय जो हमें दिया है हो सकता है आने वाले इतिहास को बना पाए, आने वाली पीढ़ियों को ये बताएंगे कि हमने वो भी दौर देखा था जब सब कुछ बंद हो गया था, जब कुछ भी ऐसा लग रहा था शायद दुनिया सिमट जाएगी। इस समय आप अपने साथियों को समय दीजिए, अपने जीवन साथी को समय दीजिए, अपने माता पिता को समय दीजिए, दिल बहलाने के लिए थोड़ी देर मोबाइल से बाहर निकलिए, इस सोशल वर्ल्ड से बाहर निकलिए। फुर्सत मिली है और ऐसी फुर्सत जो है सिर्फ हमें इसलिए मिली है कि हम इस प्रकृति को संवारें, अपने आप को संवारें और एक सकारात्मक ऊर्जा, एक पॉजिटिविटी लेके आए, क्योंकि आप इतिहास का भाग बन रहे हैं। हम जो आज लोग हैं वो कल नई पीढ़ी को बताएंगे, एक नया मजमून लिख रहे हैं आप लोग, एक ऐसा मजमून लिख रहे हैं जिसके लिए आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अपना हौसला बढ़ाते रहिए। तो तीन चीज़ें उन्होंने हमें बताई संजय जी ने अपने कल जो मैंने उनसे सुना, मनुष्य का जीवन बहुत अमूल्य है, इस लॉकडाउन ने ये बता दिया है कि द ह्यूमन लाइफ इज प्रीशियस। आज देखिए जिस तरीके से पूरा यूरोप तबाह होने के कगार पर पहुंच गया, अमेरिका जैसी महाशक्ति अपने को बचा नहीं पा रही, ट्रंप जैसा लीडर भी इस वायरस कोविड 19 के आगे घायल हुआ है, तो ये मनुष्य का जीवन बड़ा महत्वपूर्ण है, बहुत अमूल्य है। तो ये जो एक पूरी कोशिश चल रही है हमारे यहाँ पर प्रधानमंत्री जी द्वारा सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो करने की जो बात है, और इसकी वजह यह है कि हमें मनुष्य का जीवन बचाना है, क्योंकि 84 लाख योनियों में भटककर इंसान को मनुष्य का जीवन मिलता है। तुलसीदास जी कहते हैं रामचरितमानस में कि बड़ भागन मानुष तन पावा, सुर सद ग्रंथ सभी यह गावा, कि बड़े मन भाग्य से मनुष्य का जीवन मिलता है, और ये जीवन व्यर्थ करने के लिए नहीं मिला, ये आपको मिला है कुछ नया सीखने के लिए। तो इस वक्त नया सीखिए, आप देखिए प्रकृति पूरी तरीके से हमें सिखा रही है। और दूसरा संदेश भी ये है कि प्रकृति के बारे में सोचें, मैंने उनकी बात से सुना, उन्होंने कहा मैन इज लॉक्ड बट नेचर इज अनलॉक्ड, कि प्रकृति देखिए अपने को कैद में रखा हुआ है, इंसान ने अपने को कैद में कर लिया, पर प्रकृति कितनी मुस्कुरा रही है। आज पिछले 10 सालों में स्वच्छ हवा को हम उसका सेवन कर रहे हैं, हमारी जो ऑक्सीजन लेवल है वो बहुत इम्प्रूव हो गया, और जो ओजोन लेयर है
आज आप मैंने पढ़ा न्यूज़पेपर में कि ओजोन लेयर जो डिप्लीट हो रही थी वो फिर से रिवाइव हो रही है। देखिए इंसान ने कितने ज्यादा प्रकृति को नाश करने का कार्य किया कि हमने जगह जगह बड़ी बड़ी अट्टालिकाएं बड़े बड़े स्काई क्रैपर्स बना लिए, लेकिन आज देखिए कि प्रकृति ने वापस हमें सोचने पर मजबूर किया है, ए मनुष्य अगर तुम मुझे रौंदोगे तो मैं भी तुम्हें रौंदूंगी। तो जिसे कहा किसी ने कहा है कि माटी कहे कुमार से तू क्या मोहे रौंदे, एक दिन ऐसा आएगा मैं रौंदूंगी तुहे। तो जैसे कि मनुष्य ने प्रकृति को विनाश के कगार पर पहुंचाया, मुझे लगता है हमें प्रकृति को बचाने की जरूरत है, दूसरा संदेश ये आया। और तीसरी मैं अपनी बात को विराम दूंगा अपनी वाणी को, जो उन्होंने कहा कि समय का सदुपयोग करें, दिस इज द वेरी प्रीशियस टाइम दैट यू शुड सेव योर टाइम, और फोकस करें अपने प्रेजेंट पर, क्योंकि आप प्रेजेंट को बदल नहीं सकते, आप वर्तमान में जिएं, क्योंकि वर्तमान ही सबसे बड़ा सत्य है। जैसा कि कल मैंने कहा कि जब संवाद हो रहा था युधिष्ठिर और यक्ष के बीच, तो यक्ष ने कहा सबसे बड़ा सत्य क्या है, तो युधिष्ठिर ने कहा कि सबसे बड़ा सत्य जो है वो यथा स्थिति को स्वीकार करना है, वो प्रेजेंट को एक्सेप्ट करना है। वो लोग देश निकाला जेल रहे थे, वो वनगमन कर रहे थे, वो लाक्षाग्रह में मारे जाने की स्कीम उनके ऊपर जो है पूरी तरह से कोशिश की गई थी, उसके बाद यक्ष ने उसके चारों भाइयों को सुला दिया था। और जब यक्ष ने कहा कि मैं उनके प्राण तभी बचाऊंगा युधिष्ठिर जब तुम मेरे इन 5 प्रश्नों का जवाब दो, तो उसमें से सबसे बड़ा यही था कि सत्य क्या है। युधिष्ठिर ने बहुत ही खूबसूरती के साथ कहा कि सत्य है अपने वर्तमान को जानना, हमने अपनी कैपेसिटीज को जानना है, हमने अपनी कैपेबिलिटीज को जानना है, अपनी कैपेबिलिटीज कॉम्पिटेंस को जानना है, और इस वर्तमान में जी करके हमने अपने फ्यूचर की तैयारी करनी है, जैसे संगीत ने कहा। और उसके बाद हमें जो अगली बात है अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करना है, बयां करना है, क्योंकि कई बार हम घुट जाते हैं अपनी फीलिंग्स को लबों तक लाने के बाद हम अंदर ले जाते हैं, हम वो थोड़ा सा अंतर्मुखी भी बनना है, उसके साथ थोड़ा बहिर्मुखी भी बनना है। इसलिए अपनी फीलिंग्स को चाहे हॉबी के रूप में, जैसे कि डॉक्टर अंजलि बता रही थी कि अपनी हॉबीज नर्चर करिए, जैसे डॉक्टर आहूजा बता रहे थे कि पॉजिटिविटी ला के कि कैसे आप अपनी जीवन के अंदर अपनी हॉबीज को ला सकते हैं, और किस तरह से अपनी हॉबीज के साथ आज दुनिया फिर से जो है सिमट करके घरों में आ गई है, हम बच्चों के साथ खेल रहे हैं, परिवार के साथ समय बिता रहे हैं, पुराने गेम्स लूडो चेस कैरम और न जाने क्या क्या जो बचपन में खेलते थे दोबारा बच्चों के साथ खेल रहे हैं। तो ये समय है अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करने का, अपनी हॉबीज के लिए समय देने का, और फोकस ऑन योर इनर कामनेस, अपने अंदर का जो धुन है, अपने अंदर का जो संगीत है, तो संगीत है आपके अंदर का, वो सुनने का समय है संगीत, कि अपने अंदर जाने का समय है। अगर हम बाहर नहीं जा सकते, हम अंदर तो जा सकते हैं, और इसके लिए हमें अपना 100% देना पड़ेगा, जैसे कि कल डॉक्टर ज्योतिका ने कहा था माइंडफुलनेस के द्वारा। तो अब हमें अंदर जाने का समय है, हम अपने इसके लिए हमें पूरी तरीके से कोशिश करनी चाहिए, चाहे 10 मिनट के लिए ब्रीदिंग एक्सरसाइज करके थोड़ा सा समय निकालें, माइंडफुलनेस की एक्टिविटीज को करें, और ये बहुत ही आपके लिए अच्छा समय है। और साथ लास्ट में मैं कहना चाहूंगा, अप्रिशिएट गुड थिंग्स ऑफ अदर, जो और लोगों ने किया उनको थैंक्स करिए, जैसे कि कल दीप्ति चोपड़ा ने भी कहा कि काउंट योर ब्लेसिंग्स, आप अपनी ब्लेसिंग्स को काउंट करिए। हमसे ज्यादा वो लोग अभागे हैं जो हजारों किलोमीटर अपने घर के लिए चल दिए। वी आर ब्लेस्ड एनफ टू हैव फूड क्लोथ एंड शेल्टर, ईश्वर का दिया हमारे पास सब कुछ है, और हमें उस विधाता का शुक्रिया करना चाहिए कि प्रभु ने हमें सब कुछ दिया है, और हमें सोचना चाहिए उन लोगों के पास जिनके पास कुछ नहीं है, और उनके लिए कुछ करना चाहिए। तो मुझे लगता है कि आज के सत्र बहुत ही हमारे लिए लाभदायक रहे हैं, और हम आगे ही इसी प्रकार के अन्य सत्रों के साथ कल आपके सामने फिर प्रकट होंगे, और हम अपने अपने नए एक्सपर्ट्स का स्वागत करेंगे। ओवर टू आस्था, बहुत बहुत धन्यवाद, आज आपने बहुत अच्छा सत्र संभाला, और पूरी टीम पीएचडी के कोऑर्डिनेटर एमएड की और हमारी कोऑर्डिनेटिंग टीम, जिन्होंने इस खूबसूरत लम्हों को हमें दिया है कि हम अपने घरों से ही जुड़ पा रहे हैं। और बहुत सारे मेरे पास लोगों के पत्र आ रहे हैं, मैसेज आ रहे हैं, व्हाट्सएप आ रहे हैं कि कृपया हमें भी जोड़िए, लेकिन समय की बाध्यता है, हम सबको इसमें नहीं जोड़ सकते। आज पत्र में भी बहुत हमारे विषय में आया है, मैं अपने मीडिया के साथियों का भी बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा। आज सुबह कुलपति जी का फोन आया, वो हमारे इस कार्यक्रम से बहुत खुश हैं, और उन्होंने हमारे लिए वैलिडिक्ट्री के लिए रिनाउंड पॉजिटिव साइकोलॉजिस्ट, जो भारत की साइकोलॉजिस्ट पॉजिटिव साइकोलॉजिस्ट एसोसिएशन के प्रेसिडेंट भी हैं प्रोफेसर एन के चड्ढा, उनको उन्होंने इन्वाइट किया है। तो हमारा वैलिडिक्ट्री सेशन जो है एक बहुत ऊंचे मनोवैज्ञानिक के सानिध्य में होगा, और उसके साथ साथ हमारे पास और भी बहुत ज़्यादा गेस्ट ऑफ ऑनर आ रहे हैं, मैं उसका स्वागत उस दिन करूंगा। मैं चाहता हूं आप सभी ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जुड़ें, और पार्टिसिपेशन लेवल और इसको इम्प्रूव करिए, जिन्होंने रजिस्ट्रेशन कराया है
उनसे मेरी गुजारिश है कि कृपया रोज अपनी हाजिरी जरूर लगाएं, क्योंकि यदि आपके लिए हमने इतना बड़ा कार्यक्रम किया और आप ज्वाइन नहीं करते तो ये उन लोगों के साथ अन्याय होगा जिन्होंने जिनको हमने मौका नहीं दिया, जिनको हमने डिनाई कर दिया, जिनको हमने कह दिया कि स्पेस इज फुल, लेकिन अगर आप नहीं आते हैं, अगर आप 92 पार्टिसिपेंट्स ही होते हैं और 300 की संख्या में, तो थोड़ा सा दुख मुझे कहीं ना कहीं होता है कि ये कहीं हमारा प्रयास एक रिवाज ना रह जाए, ये कोई औपचारिकता ना रह जाए। इसलिए मैं आप सभी से अनुरोध करूंगा कि अपनी अटेंडेंस को इंश्योर करें और हमारे प्रतिनिधियों से सवाल पूछें। ओवर टू आस्था, अगर कोई प्रश्न हो तो आप ले सकती हैं और उसके बाद सभा को समाप्त किया जाए। धन्यवाद। थैंक यू सर। थैंक यू सर। थैंक यू धनंजय सर एंड थैंक यू संगीत सर फॉर दिस वंडरफुल सेशन। You talked about the concept of neuroplasticity, and I think many of our audience have got a new concept to read about. Thank you very much, sir. Thank you. Now we are at the end of the session, and I would like to thank our Vice Chancellor, Dr. Mahesh Verma, for giving us the opportunity to be a part of this wonderful conference. Special thanks to Dean of University School of Education, Professor Dhananjay Joshi, for guiding and motivating us. Thank you, sir. Thank you all the eminent guests, our experts, deans of Guru Gobind Singh Indraprastha University, faculty members, and all our participants. Thank you for your patience despite of all the technical faults. Thank you very much. We will meet tomorrow at 3 p.m. Till then, be safe, be happy, and stay indoors. Thank you. Thank you. Please, I think Aastha will conclude with our Gayatri Mantra. Bani, please play the Gayatri Mantra. Yes, sir. As our ritual, हमारी परंपरा है, जो भी जिस भी उसका नाम लेना चाहे, कोई उसके लिए बाध्यता नहीं है, पर ये यूनिवर्सल पीस के लिए है, तो आप सभी घर से ही आंखें बंद करके इस मंत्र के साथ थोड़ा सा हमें समय दें। I would request Bani ma'am to please play the Gayatri Mantra. And I request all the participants to recite the mantra for the world's peace. Oh,